السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو اور عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں آج کا جو عنوان جس پہ مجھے خطاب کرنا ہے عورت اسلام اور مغرب کی نظر میں دراصل یہ موضوع بڑا ہی حساس اور وقت کا ایک اہم ترین موضوع ہے اور میرے اس عنوان کے اندر بڑی سنجیدہ گفتگو ہوگی اس وجہ سے میں سب سے پہلے یہی اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی سنجیدگی کے ساتھ مضمون کو سننا چاہیے بعض مضامین ایسے ہوتے ہیں جو جوشیلے ہوتے ہیں اور ان میں تو اگر آپ ایک سوئی نہ بھی کریں تو بات بن جاتی ہے لیکن بعض مضامین ایسے ہیں جس کے اندر ایک سوئی شرط اول ہوتی ہے بغیر ایک سوئی کے دماغ پراگندہ رہے تو یاد رکھ لیجئے پھر مضمون کی ادائیگی کا حق نہ میں کر سکتا ہوں نہ آپ اس کو صحیح طور پر سمجھ سکتے ہیں میرا یہ انداز دروس کا رہے گا تاکہ میں بات کو اچھی طرح ذہنوں میں بٹھا سکوں اسلام عورت مغرب میرے ایک عنوان کے اندر دراصل ذیلی طور پر تین عنوانات ہیں ایک ہے اسلام ایک ہے عورت ایک ہے ویسٹ مغرب کیوں دراصل ویسٹ کا لفظ میں نے اس وجہ سے استعمال کیا آج دنیا اسی کی گرویدہ ہے اور ترقی کا معیار وہی سمجھتی ہے جو وہ پیش کرے مغرب کے دانشور مغرب کے جو مفکر ہیں انہوں نے انسانوں کو جو حل بتلایا ہے اور جو کچھ وہاں کی ترقی جو آنکھوں کو چوکا چنگ کر رہی ہے اس سے لوگوں میں ایک عام فہم خیال بن چکا ہے خواہ وہ ملحد ہوں کہ مشرک عیسائی ہو کہ یہودی مسلمان ہوں کہ کوئی اور فرقہ سکھ کوئی اس میں اعتباری فرقے کے لحاظ سے الگ نہیں ہے سب کے ذہنوں میں ایک طرح کی بات بیٹھی ہوئی ہے کہ ترقی ہو تو ایسی ہو تہذیب ہو تو ایسی ہو ان کے معیار پہ اترے تو پھر دنیا کے اندر ہمارے پورے مسائل ختم ہو جائیں گے تو ہمارے لیے باغ دوڑ کرنا ہمارے لیے آگے بڑھنا ہمارے لیے نمونہ ہونا ہمارے لیے آئیڈیل ہونا یہ صرف ویسٹ ہو سکتا ہے یورپین کنٹریز میں جو کچھ ہے آج خوشحالی فارغ البالی وہاں فقیر نہیں ہوتا
वहाँ ऐसे ऐसे होता है, वहाँ इतने इतने राइट्स मिलते हैं, वहाँ औरत पे जुल्म नहीं होता, वहाँ ये मामला है, वहाँ वो इतनी बातें खा हो, वो कोई भी मजहब से ताल्लुक़ रखने वाला बंदा क्यों ना हो, लेकिन ये करता है, उसके जहन के अंदर ये बात पैवस्त है कि खुशहाली मगरिब ने दी है, उसूल वहाँ पे चलते हैं, कानून वहाँ का होता है, औरत की आज़ादी वहाँ पे है, इंसानों के सही हकूक वहाँ माने जाते हैं, कानून वहाँ पे होता है। असल में देखा जाए तो ये दरअसल अपने घर के बारे में मालूम नहीं है, दूसरों के घरों की तारीफ हो रही है। अपने घर को कभी आपने नहीं देखा है, अपने घर की कभी तालीम नहीं पाई है। आपके पास किताबुल्लाह है, आपके पास कानून है, आपके पास अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानियत को सबसे बेहतरीन कामयाबी का फन सिखाया है। हमारे पास फलसफा है दीन और दुनिया की कामयाबी का, लेकिन हमने उसको पढ़ा है ना, पढ़ने की कभी कोशिश की है ना, देखा है ना, उस पर अमल करके एक मुआशरा बनाने की कोशिश की है। लेकिन इस मामले में उन्होंने जो कुछ किया बिल्कुल एक आंख का मसला है, एक आंख से देखा है उन्होंने जिंदगी को। अल्लाह ने दो आंख दी हैं, एक तुम दुनिया को भी देखो, एक तुम आखिरत को भी देखो, लेकिन उन्होंने जो कुछ तरक्की की है वो एक आंख से देखा है, एक ही आंख से वो तरक्की भी करते जा रहे हैं। तो एक आंख अगर अल्लाह तबारक व तआला फलाह व बहबूती के लिए काफ़ी होती, इंसान को भी एक ही आंख देता। दो आंख इसी वजह से दी है कि दुनिया के अंदर तुम्हें फलाह व बहबूदी होनी चाहिए, तो ये दोनों आंखों से काम लो। अलम नजअल लहू आइनैन व लिसानन व शफतैन व हदैनाहु नजदैन। देखिए अल्लाह तबारक व तआला कहता है क्या तुम्हें दो आंखें नहीं दी हमने, एक जबान, जबान एक चाहिए, दो जबान नहीं हो तो काम ही नहीं चलेगा। व लिसानन व शफतैन, लेकिन एक जबान दिया, दो होंठ दिए, दो होंठ में एक होंठ निकाल दे, बात कभी जिंदगी में नहीं कर सकते आप, बात कभी नहीं कर सकते, सही तलफ्फुज़ अदा नहीं हो सकता, होंठ ना हो तो क्या मुश्किलें हों, जिनको कभी साबिका पड़ चुका है ऐसा करके उनको मालूम होगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये दोनों चीज़ें, दुनिया और आखिरत की फलाह व बहबूदी, ये दोनों चीज़ें रखकर शरीयत को उतारा, तो हमने यूं किया कि एक तरफ ना अपने शरीयत को अमल में लाए, ना पढ़ा ना तालीम हासिल की, उल्टा उन्होंने जो कुछ किया है दुनिया की तरक्की, इसके लिए मेयार बना के समझने लगे कि तमाम तरक्की इन्हीं के पास है, तो करना क्या है, उनके उसूलों पे हमें भी काम करना है। अंधाधुन बाग, अंधाधुन दौड़ लगानी है, देखना यह नहीं है कि सच क्या है, हकीकत क्या है। शायर कहता है ये पांव नहीं जहन से अपाहिज, जरा मुतवज्जा हूं मजमून पे ध्यान दे, जहनियत की अक्कासी यूं हो रही है, ये पांव नहीं जहन से अपाहिज है, ये पांव नहीं जहन से अपाहिज हैं, उधर चले जाते हैं जिधर अमेरिका चलाता है, उधर चले जाते हैं जिधर अमेरिका चलाता है। हमारी ज़हनियत की अक्कासी इस शेर के अंदर बेहतरीन तौर पर की गई है कि हम पाँव के नहीं हैं अपाहिज, लेकिन जहन के अपाहिज बन चुके हैं, माजूर बन चुके हैं। हमारी जहन, हमारी वसातें, हमारी सोच, ये तमाम चीज़ें सिर्फ मगरिब पे टिकी हुई हैं, हम समझते हैं कि तरक्की का मेयार ये है। तो इसी वजह से मैंने ये उन्वान को मुंतखब किया कि औरत इस्लाम और मगरिब की नज़र में, सबसे पहला हर्फ यही औरत, इस उन्वान के तहत बात करता हूँ, फिर नीचे आऊँगा इस्लाम, फिर आऊँगा मगरिब के कल्चर की तरफ भी। इसमें सबसे पहली आयत जो मैंने खुतबे में पढ़ी है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है ए लोगो डरो, या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम, जिसने तुम्हें पैदा किया, मिन नफ्सिन वाहिदा एक नफ्स से, एक जानदार से, एक नफ्स से हजरत आदम से, व खलक मिन्हा ज़ौजहा फिर उन्हीं से उनकी ज़ौजा को बनाया, औरत को बनाया, हव्वा को बनाया, व बस मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ फिर उसके जरिए अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत से मर्दों और औरतों को फैला दिए, वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम डरो अल्लाह तबारक व तआला से
जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से सवाल करते हो, पूछते हो। हम भी कहते हैं ना, अल्लाह के लिए कर दो भाई, अल्लाह के लिए मदद करो, अल्लाह के लिए फलां काम कर दो, अल्लाह के लिए यूं कर दो। तो ये वास्ता जो अल्लाह का देते हो, किस वास्ते देते हो? डरो अल्लाह की शरीयत पर अमल करना भी है तुम्हें। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, के बेशक अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें देख रहा है, निगरान है तुम्हारा। तो यहाँ अल्लाह तबारक व तआला सबसे पहले इब्तिदा की है इंसान की खिलकत के एतबार से। तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, कैसे बने हो, कैसे फैले हो, कैसे कायनात के अंदर लोग आबाद हुए हैं। एक नफ्स से शुरू हुआ, वो हजरत आदम है, उन्हीं से उनकी जौजा को बनाया। ये जौजा कौन है? हजरत हव्वा है, यानी औरत को बनाया। फिर इनसे नस्ल चली, तो नस्ल इंसानी शादी ब्याह से चली, और ये इंसानी नस्ल के चलने का वाहिद जरिया है, हलाल जरिया, वो है शादी। तो जो कुछ उनके बदन से बनाई गई है, उनके नफ्स से बनाई गई है, उनके बारे में खुद अल्लाह तबारक व तआला कहता है सूरह रूम में, वमिन आयातिहि अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजल लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। वही है अल्लाह, उसमें बड़ी निशानियां हैं तुम्हारे लिए कि तुम्हें पैदा किया, अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम तुम्हारे ही अंदर से, अज़वाजन तुम्हारा जोड़ा। क्यों? लितस्कुनु इलैहा, ताकि तुम उसके साथ सुकून हासिल करो। बीवी, बीवी का लफ्ज अगर मुतरादिफ कोई और है, बीवी का लफ्ज मुतरादिफ और कोई है डिक्शनरी के अंदर, तो वो क्या है लफ्ज? सुकून। सुकून ना है, बीवी है, बेकार है। सुकून ना है, बीवी है, बेकार है। बीवी का मुतरादिफ लफ्ज सुकून है। इसी सुकून के खातिर अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया है, लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमतन, और बना दिया इसके लिए तुम्हारे दिलों के अंदर उसके लिए मोहब्बत, मोइदत। कैसे बन गई? बिल्कुल अजनबी घराने से आती है, बिल्कुल अजनबी मर्द, बिल्कुल अजनबी औरत, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उनके दिलों के अंदर कैसी मोहब्बत डाल देता है, कैसे कैसे कुर्बानियां देने के लिए तैयार हो जाती है बीवी शौहर के लिए, शौहर बीवी के लिए। ये मोहब्बतें किसने डाली हैं? फिर उनसे जब औलाद होती है तो कितना प्यारा होता है बच्चा माँ बाप को। ये तमाम में निशानियाँ हैं लोगों, जरा गौर तो करो ये सब चीज़ें कैसे हो रही हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला सबसे पहले इंसान की खिलकत को बताया है कि कैसे हमने इसकी इब्तिदा की, कैसे हमने इसको पैदा किया। फिर पैदाइश के साथ क्या चीजें नुकसान में रख दी, नुक्स में रख दी, क्या अच्छाइयां खुद एहतराम में दी, इन दोनों पे गुफ्तगू कर रहा है। जहन साथ रहे, जहन साथ रहे, परागंदा ना हो, इधर उधर मत देखें, कोई आए बैठे, कोई जाए, कोई मसला नहीं। जो बैठने वाले हैं वो तवज्जो से सुने, मजमून बड़ा अहम है। देखिए, इंसान को अल्लाह ने बनाया, लेकिन इंसान को बनाने के बाद उसकी कमजोरियां क्या है इससे भी आगाह किया, उसकी तकरीम व एहतराम में क्या कुछ दिया इससे भी आगाह किया। कैसे? कमजोरियों के सिलसिले में अल्लाह तबारक व तआला इंसान को कहता है इन्नहु काना ज़लूमन जहूला, इंसान बड़ा जाहिल है, बड़ा जालिम है। खुलिकल इंसानु ज़ईफा, इंसान बड़ा कमजोर है। यऊसुन कनूत, बड़ा मायूस और नाशुकरा है। इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूत, बेशक इंसान अपने रब का बड़ा नमक हराम है। वकानल इंसान कतूरा, बेशक इंसान क्या है बड़ा ही जल्द आपे से बाहर हो जाने वाला है। इन्नहु लफरहुन फखूर, बहुत जल्द खुशी और गम इन दोनों में आपे से बाहर हो जाने वाला है। फअम्मल इंसान इज़ा मबतलाहु रब्बु فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن। जब कभी हम उस पर आसानी पैदा करते हैं तो वो चीख उठता है खुशी से कि अल्लाह ने मुझे क्या करम किया है, अल्लाह एक आंख से देख लिया। हम भी कहते ना एक आंख से देख लिया, गोया कि आंख ऊंचा हुआ था, बंद हुई थी अल्लाह की, नऊज़ बिल्लाह। अल्लाह एक आंख, जब बारिशें बरसती हैं, जब दौलत उसके ऊपर बरसती है, अल्लाह ने बड़ा एहसान किया। वह अम्मा इज़ा मब्तलाहु फ़क़दर अलैही रिस्क़ा, जब तंग कर देते हैं हम उसके रिस्क को, फ़यकूल रब्बी अहानन, कहता है कि अल्लाह ने मुझे क्या है जलील कर दिया।
बहुत जल्द आपे से बाहर होने वाला, बहुत जल्द खुशियों पे इतराने वाला, बहुत जल्द खुशियां पाके रब का दावा कर देने वाला, बहुत जल्द खुशियां पाके रब को भूल जाने वाला, बहुत जल्द आपे से बाहर हो जाने वाला, बहुत जल्द ऐसा कि अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि उसकी खिलकत के अंदर जहल और जुल्म ऐसा रख दिया गया है कि शरीयत के अहकामात पर चलने का इरादा नहीं है, तो जरूर भी जरूर उसके अंदर का जुल्म और जहल ये बरूवेकार लाते हुए वो जरूर भी जरूर उम्मत पर, जरूर भी जरूर एक दूसरों पर, अपने दोस्त अहबाब पर जुल्म करेगा। तो खिलकत के एतबार से इंसान जालिम है, जाहिल है, फरहुन पखूर, इसी तरह खजूला, ये तमाम उसके अंदर सिफात हैं जो बुनियादी तौर पर रख दी गई हैं। अल्लाह ने एहतराम फिर कैसे दिया, कहता है कि वलकद करमना बनी आदम व हमलनाहुम फिल बर्र वल बहर व रज़क़नाहुम मिनत तय्यिबात व फज़्ज़लनाहुम अला कसीरिम मिम्मन खलक़ना तफ़्ज़ीला, कि हमने बनी आदम को बड़ी तकरीम दी, हत्ता के पूरी कायनात के अंदर उसको ऐसी तकरीम दी कि तमाम कायनात उसके लिए मुसक्कर कर दी गई। वो ज़मीन में नहीं, समंदर में कश्तियाँ क्यों न चलाए, अल्लाह तबारक व तआला ने समंदर को भी हुक्म दे रखा है कि तुम भी सरकशी न करो। बड़ा जानवर हाथी बैठ के उसके ऊपर हुक्म चलाता है, घोड़ा उससे ज़्यादा ताकतवर उस पर बैठ पे घुड़सवारी करता है, ऊंट उससे बड़ा जानवर लेकिन उस पर बैठ के सवारी करता है। वसख़्ख़रा लकुमुल लैला वन्नहारा वश्शम्सा वल्क़मरा वन्नुजूमा मुसख़्ख़रातिन बिअम्री, हर चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला ने इस इंसान के लिए मुसख़्ख़र कर दिया है। तो एहतराम एक तरफ, उसकी अपने नुकसानात या नुक्स एक तरफ, अब इन दोनों के माबैन इंसान को करना क्या चाहिए, जिसके पास जल्दबाजी हो, जो जाहिल हो, जो जालिम हो, जो जल्दी जल्दी क्या है आपे से बाहर हो जाने वाला हो, इसके लिए करना क्या है, चारा कार क्या है, जिसने उसको बनाया है उसी की तरफ रुजू करे, पूछे कि हमें क्या करना चाहिए। अला यालमु मन खलक वहुवल लतीफुल खबीर, क्या अल्लाह तबारक व तआला जानता नहीं है तुम्हें जिसने तुम्हें पैदा किया है, हाँ वो बड़ा बारीकबीन भी है, बड़ा बाखबर भी है। तो मालूम हुआ इंसान की खिलकत के अंदर ये सब चीज़ें हैं, तो मालूम हुआ कि उसको अगर बचाव होना चाहिए, जिंदगी बेहतर होनी चाहिए, तो सबसे पहले वो अपने मालिक की तरफ रुजू करे कि या अल्लाह तू ये कमजोरियों के साथ बनाया है तो करना क्या है मुझे। ये तो सिर्फ लफ्ज इंसान के ऊपर खिलकत के बारे में मैंने एक खाका पेश किया है। अब आगे बढ़िए, अल्लाह तबारक व तआला औरतों के लिए खास अल्फाज इस्तेमाल करता है, कैसे, वह अन्नहु खलक़त ज़कर वल उन्सा, हम ही हैं जो औरत और मर्द ज़ौजैन इनको पैदा किया। इसी तरह अल्लाह कहता है कायनात के अंदर इन मखलूकात को पैदा करके इंसान को बनाया, तो इसकी दो सिन्फें रख दी, एक मर्द एक औरत, एक नर एक मादा, ज़ौजैन एक जोड़ा, लेकिन इनके अंदर कोई तफावत हुआ है खिलकत के एतबार से तो नहीं, बिल्कुल दोनों एक सा हैं। या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, अब देखिए पहले तो इंसान की पैदाइश है और एक इंसान है, एक इंसान है, फिर एक इंसान से जोड़ा है वो है एक इनास, एक औरत। औरत आई कहाँ से, अल्लाह ने हाथों से मिट्टी से आदम को बनाया, लेकिन हव्वा को कैसे बनाया यहाँ पे जिक्र नहीं है, सिर्फ इतना कहा मिन नफ्स वाहिदा व खलक मिन्हा व खलक मिन्हा, उन्हीं से बनाया, किन से बनाया, आदम से बनाया। तो अलग मिट्टी नहीं ली, अलग खिलकत नहीं हुई, अलग मटेरियल नहीं हुआ, मटेरियल सिर्फ आदम के लिए हुआ, उनका मटेरियल बड़ा शानदार मटेरियल था, बड़ा शानदार मटेरियल। हदीस में आता है कि पूरी जमीन से मिट्टी को लिया गया, पूरी जमीन से, फिर वो मिट्टी को लेके अल्लाह तबारक व तआला ने चिकनी मिट्टी जैसे कर दिया, तीन जिसके अंदर पानी डाल के हम चिकनी मिट्टी कहते हैं, तीन मिन सुलालतिन मिन तीन। फिर उसके बाद क्या किया, एक खाका बनाया बड़ा बेहतरीन खूबसूरत तरीन, किसने बनाया, अल्लाह ने बनाया, कैसे बनाया, कैसे बनाया, कुन से नहीं बनाया, जहन में रखिए, अल्लाह तो कुन फयकून का मालिक है, हो जा हो जाता है, लेकिन अल्लाह ने कुन से नहीं बनाया हजरत आदम को, कुन से नहीं बनाया, अपने हाथों से बनाया। लिमा खलक्त बियदैया अस्तकबरत अम कुंत मिनल आलीन, ए शैतान दोनों हाथों से जिसको मैंने बनाया है इससे तू तकबर करता है, ये कैसे हो सकता है। अल्लाह तबारक व तआला के एक हुस्न से आदम बन जाते, लेकिन अल्लाह ने ऐसे नहीं बनाया, अपने हाथों से बनाया।
कैसे बनाया, कैसे बनाया, 60 फीट ऊपर, जरा हाथ की हैसियत से, पहले से बिल्डिंग से भी बड़े होंगे ऊंचाई, 60 चौड़ान 60 लंबान 60 60 चौड़ान 7, गोया कि एक बहुत बड़ी इमारत रहे होंगी जब वो चलते होंगे। फिर बना के क्या किया, उस खाके को छोड़ दिया जमीन में, धूप पड़े, साया पड़े, बारिश पड़े, अरसा, हदीस में आता है तकरीबन 40 साल हजरत आदम इस शक्ल में पड़े रहे खाका बगैर रूह के। शैतान आता था, देखता था, ये क्या, ये क्या, फिर कभी कभार उन बजा के ठोक के देखता था, बिल्कुल पेट खाली, ऊपर नीचे तो क्या है, भरा हुआ है, पेट खाली है। तो उसने कहा कि तब तो क्या है, इसके अंदर आजम नहीं होगा, इसका इरादा पुख्ता नहीं होगा, ये तो धोखा खा जाएगा मेरे से। उस वक्त से दुश्मनी चली आ रही है मुसलमानों, हम दोस्त बनाए बैठे, ये तो उस वक्त से अभी रूह नहीं फूकी गई, उस वक्त से अजली दुश्मन है शैतान, हम उसको दोस्त बनाए बैठे हैं। इन शैतान लकुम अदु फत्तखिदुहु अदुवा, वो हमेशा का दुश्मन है तुम्हारा, अजल का, और हमेशा तुम उसको दुश्मन ही समझो। तो अब इनको डाल दिया, फिर इसके बाद जब उठाया तो कैसे उठाया, अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि फनफख्तु फीहि मिन रूही फकऊ लहु साजिदीन। देखो अब उठेंगे आदम, जमाना बिल्कुल करीब आ रहा है, आदम बन चुके हैं खाके एतबार से, लेकिन अब मैं रूह फूकूंगा, रूह जैसे ही आदम के जिस्म में जाएगी, तुम्हें करना क्या है, तमाम के तमाम फरिश्ते जितने जानदार नहीं थे, बेजान अशिया थे, कौन कौन थे, आसमान हैं, जमीन हैं, सूरज हैं, तारे हैं, सैयारे हैं, जितने और मखलूक, सब के लिए तो पहले ही हुक्म के इसके ताबे हो जाओ, अलग हुक्म ही नहीं है। وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَن, इसके लिए सबसे पहले हुक्म ही, लेकिन जो जानदार मखलूक थी अकल की, लेकिन अकली एतबार से अल्लाह के सबसे मुकर्रब तरीन बंदे, शुऊर भी था, कौन, फरिश्ते, नूरानी मखलूक, इनके लिए खुसूसी हुक्म कि जब मैं फूकूं रूह को तो तुम्हें करना क्या है, फकऊ लहू साजिदीन, सब के सब मिल के सजदे में गिर पड़ना। फसजदल मलाइका कुल्लुहुम अजमाउन इल्ला इबलीस, सब के सब सजदे में गिर पड़े, इबलीस नहीं, वो तो पहले ही तहिया कर चुका था ना, वो तो पहला ही दुश्मन बन चुका था ना, अब वहां से एक दुश्मनी शुरू हुई। तो यहाँ हजरत आदम को बनाने के बाद अल्लाह ने जन्नत को पैदा किया, जन्नत में रखा, हजरत आदम ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जन्नत में रहे, फल खाओ, आराम करो, जन्नत के दरख्तों का साया हासिल करो, इत्मीनान की जिंदगी गुजारो, बेहतरीन जन्नत का लिबास पहनो, अपनी जिंदगी ऐश करो। अल्लाह तबारक व तआला ने सिर्फ एक दरख्त के बारे में बताया कि यहां मत जाना, हजरत आदम सोए हुए हैं, उठ के देखा है, कौन उठ के देखा है, तो एक बिल्कुल खूबसूरत औरत बैठी हुई है। हदीस के अल्फाज हैं जो मैं बयान कर रहा हूँ, रामायण महाभारत की कहानी नहीं है। यहाँ देखिए, सो के उठ के देखा, पूछा कौन, कहा कि आपकी जौजा, औरत। उन्होंने पूछा ये क्या होता है, ये क्या होता है, पहले इंसान है पता नहीं, जैसा कि अल्लाह ने कहा कि आदम ये देख रहे हो तुम मजमा, ये तुम्हारी जुर्रियत है। हजरत आदम ने पूछा अल्लाह ये जुर्रियत क्या होती है, कहा कि आदम तुम्हारे बेटे हैं। पूछा अल्लाह ये बेटे क्या होते हैं, अल्लाह ने समझाया कि ये तुम्हारी औलाद कयामत तक आने वाली है, जो इतने हम सबको देखा हजरत आदम ने रूह की शक्ल में, ये पूरी तुम्हारी औलाद। उन्होंने यूं नजर दौड़ाई, पूछा अल्लाह इसमें लंगड़े हैं, लूले हैं, अंधे हैं, बीमारियों वाले हैं, नुक्स वाले हैं, अल्लाह सबको एक ही क्यों नहीं बना दिया, बाप की मोहब्बत जाग उठी। पहले तो पूछ रहे थे ये क्या है, जैसे ही मालूम बाप है तो फौरी तौर पर मोहब्बत जाग उठी, कहा कि ये क्या है, फिर कहा कि ताकि एक दूसरे को देख के मेरा शुक्र अदा करें, ये न रखता तो फिर इतनी मुसीबतें आने के बावजूद ही शुक्र नहीं अदा करता है बंदा, सबको एक बना देता तो हाल क्या होता हमारा, मस्जिद की तरफ कोई जाता ही नहीं, तो एक दूसरे को देख के मेरा शुक्र अदा करें। तो हजरत आदम को जब बना दिया और मुकम्मल भी कर दिया, हजरत अव्वा भी साथ में आ गई, अब कहा कि तुम दोनों रहो, तुम दोनों रहो, वया आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना फकुला मिन्हा रगदन हैथु शिअ्तुम, तुम दोनों के लिए भी वही उसूल है, खाओ पियो
जो कुछ जन्नत की चीजें हैं उन सबको इस्तेमाल करो, तुम्हारे लिए कोई रोक टोक नहीं है। रोक टोक एक ही है कि इस दरख्त का फल न खाना। यहां से हजरत हव्वा की इब्तिदा हुई, तो इस हैसियत से ना मर्द में कोई तफावत ना औरत में कोई तफावत, कोई बड़ा कोई नीचा, कोई जलील कोई मुअज्जज, कुछ भी नहीं है। दोनों का एक ही मर्तबा व मुकाम, लेकिन बनाया गया एक ही जिंस के अंदर से। इसी वजह से फरमाता है कि या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, ऐ लोगो हमने बनाया है तुम ही कैसे मर्द और औरत के अंदाज में। किसी को एक ही कतरा है, एक ही मनी है, लेकिन उसमें से जिसे चाहे जैसे चाहे निकाल दो, इसके अंदर कोई तफावत नहीं है। अब आइए ऐसे ही तकाबुली मजाहब का मुताला भी करते चले जाएं। क्यों मैं बता रहा हूं इतनी हकीकत के साथ, तो इंसान की क़दामत से लेकर आज तक ये फलसफा कई मजाहब के अंदर, कई हुकूमतों के अंदर, कई अपने अपने उसूलों के अंदर पैवस्त रहा है कि मर्द ऊंचा है औरत नीची है, मर्द की ताजीम मुअज्जज है, खिलकत के एतबार से ही वो बहुत ऊंचा है, औरत खिलकत के एतबार से ही ज़ईफ है, खिलकत के एतबार से ही महकूम है, खिलकत के एतबार से ही वो क्या है जिल्लत जलील है। तो याद रख लीजिए सबसे पहला उसूल इस्लाम ये देता है कि खिलकत के एतबार से इन दोनों के अंदर कोई तफावत नहीं है, कोई तफावत नहीं है। एक माने में इस्लाम पे लानतान किया जाता है, और खासकर औरतें खुद इस मामले में आगे बढ़ बढ़ के सवाल करती हैं। वो क्या है, वो एक हदीस है जिसमें बतलाया गया है कि हजरत हव्वा को हजरत आदम की फसली से पैदा किया गया है, और फसली का ऊंचाई हिस्सा ज्यादा टेढ़ा होता है, और इस टेढ़पन की वजह से औरत में हमेशा टेढ़पन रहेगा कि लोगो देखो इसको तुम बिल्कुल सीधा करना चाहोगे तो तोड़ दोगे, उनका टेढ़ापन उनको बाकी रखो और उनके साथ हुस्न सुलूक करो। तो पूछने वाले यूरोपियन मुअर्रिखीन खासकर बड़ा उछालते हैं, लेकिन उनकी ज़हनियत के साथ जिनकी ज़हनियतें हमारे अंदर भी मिल गई हैं वो भी बड़ा उछालते हैं, कहते हैं कि बात तो बिल्कुल सही है, यहां तो औरत को जलील किया गया है कि उसको बताया गया है कि इसके अंदर टेढ़ापन है और वह फसली से पैदा की गई है। तो उलमा इसके लिए जवाब देते हैं नहीं नहीं ऐसा माना नहीं है, ऐसा नहीं है, वो सिर्फ क्या इशारा दिया गया है, ऐसा नहीं हुआ वैसा नहीं हुआ। मैं कहता हूं कि हकीकतन फसली ही से पैदा किया, क्या इसमें रंजिश। जब अल्लाह तबारक व तआला खुद इतला देता है कि पैदाइश ऐसी हुई है, मानने में आपके लिए क्या आ रहा है, यहां तजलील का कोई मसला नहीं है, सिर्फ बताया यह गया है कि यह इनके अंदर सिफत है, मर्द जो कुछ उनके साथ सुलूक करें इस सिफत का लिहाज रख के उनके साथ अच्छा सुलूक करें, उनकी ताजीम की गई है। आप किसी आदमी को बुला के कहते हैं कि देखो जी बड़ा गरीब है, जरा इसके साथ अच्छा सलूक करना, बड़ा खुददार भी है, पूछता नहीं है कभी भी, जब भी आप देखे खुद दे देना, तो क्या तजलील है उसकी, आपने उसकी इज्जत और बढ़ाई है, उसकी खुददारी को बाकी रखा है। बेआईनी नहीं, उसी तरह इसमें औरत की कोई तजलील नहीं है कि वह फसली से पैदा की गई या टेढ़ है। बताने का मकसूद यह है इस्लाम का और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि ऐ लोगों देखो ये तेर इनके अंदर तुम्हारे से कुछ ज्यादा है, जब भी तुम्हारे मातहत आए, या तो बेटी बनेगी या तो माँ रहेगी या तो बहन रहेगी या तो बीवी रहेगी, तो जब भी तुम्हारा मामला उनके साथ रहो तो इस तौसौ बिन निसाई खैरा के औरतों के साथ अच्छा हुस्न सलूक करो। ये जुमला उस वक्त का है जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का के मौके पे 1,24,000 हज्जतुल विदा के मौके पे 1,24,000 का जो मजमा था, उस मजमे में अल्लाह के रसूल ने तमाम को खिताब करके कहा कि लोगों याद रखो इस तौसौ बिन निसाई खैरा कि ये औरतों के साथ अच्छा सलूक करते रहना। फिर इसके बाद नीचे की हदीस बयान की, वजह क्या है, इसमें कोई तजलील नहीं है। जिस तरह मैंने अभी बताया कि इंसान के बारे में अल्लाह ने कहा कि ज़लूमन जहूला, जालिम जाहिल है, तो हमारी तजलील है क्या, हम जाहिल जालिम नहीं है। इनकार करना चाहते हैं आप, कोई बैठने वाला कोई दुनिया का इंसान ये कहेगा कि अल्लाह ने गलत कहा है, हम जालिम जाहिल नहीं है। बताया ये गया है कि तुम्हारी फितरत में ये बात है, इसको हटाओ, इस्लाम की तालीमात को तुम्हारी जिंदगियों में लाओ और तुम इस जुल्म से निकलो, इस जहल से निकलो, हत्ता के ऐसे निकलो कि फरिश्ते सजदा करें। आदम को सजदा किया गया नहीं किया गया, किस बुनियाद पे, इसी इल्म के बुनियाद पे। वही जाहिल इंसान जब इल्म दिया तो हुक्म हुआ वअल्लमा आदम अल अस्माअ कुल्लहा थुम्मा अरदहुम अलल मलाइका,
فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين. कहा कि ये क्यों आदम को बना रहा है ऐ अल्लाह, ये तो झगड़ा करेगा, ये तो खून खराबा करेगा. अल्लाह ने दलील कैसे तोड़ी? कहा कि मैं इल्म दिया हूँ, पूछो इनसे, अगर तुम्हें मालूम है तो बताओ. साफ हाथ उठा दिए फरिश्तों ने, तब हुक्म हुआ आदम बताओ. उन्होंने बताया है ये फला ये फला ये फला, तो तालीम से ये जहल खत्म हुआ, तो हुक्म हुआ कि इनको सजदा करो. तो तजलील नहीं है औरतों की इसमें, क्यों पसली से पैदा की गई है या उनके अंदर टेढ़ है, बल्कि उनका ज्यादा लिहाज रखा गया है कि लोगों उनके साथ हुस्न सुलूक अच्छा करो. तो अब आइए आगे बढ़े. इस खिलकत के बाद मालूम हुआ इस्लाम की नजर में औरत और मर्द पैदाइश के लिहाज से बिल्कुल बराबर है, कोई तफावत नहीं. हिंदू मत में याद रख लीजिए, अकीदतन बता रहा हूं, वेद और उनके उपनिषद के अंदर जो अल्फाज है, औरत का मुस्तकिल कोई वजूद ही मानता नहीं हिंदू मत. इसी वजह से याद रख लीजिए, जब शौहर मरता है तो शौहर के साथ बीवी को जल के मर जाना है सती. क्यों? अलग तेरा वजूद है ही नहीं, तू इंसान ही नहीं है. इंसान नहीं, जानवर भी नहीं है. जानवर को तो जीने देते ना वो लोग भी. जब तक औरत मर्द के साथ रहे तो मर्द की वजह से जिंदा रहे बस. मर्द उसका खत्म हुआ तो फिर इसकी जिंदगी भी नहीं, वजूद ही खत्म. वजूद ही को नहीं मानते, ये हिंदू मत का हाल है. ईसाइयत और यहूदियत का हाल क्या है इस मामले में? कहते हैं कि शैतान का दरवाजा औरत है. सांप के डंक से, सांप की फंकार से, सांप के जहर से तुम बच सकते हो, औरत के जहर से नहीं बच सकते. बड़े बड़े उनके सेंट पॉल वगैरह के अल्फाज हैं जो मैं नकल कर रहा हूं ईसाइयत के अंदर. और उन्होंने बाकायदा तसनीफ ही ऐसे कर दी वाकिए की, जो मैंने अभी वाकिया बयान किया था. अल्लाह ने आदम को बनाया, हव्वा को बनाया, जन्नत में रखा, फिर कहा कि जो चाय खाते फिरो, लेकिन उस दरख्त के पास न जाना. तो इस्लाम का कायदा फिर इसके बाद बयान हो रहा है, फअज़ल्लहुमा शैतानु अन्हा, शैतान ने उन दोनों को फिसला दिया. दोनों ने बयक वक्त गुनाह किया, दोनों ने बयक वक्त माफी मांगी कि काला रब्बना ज़लमना अन्फुसना, ऐ अल्लाह हम दोनों ने जुल्म किया है अपने नफ्सों पर. लेकिन इस वाकिए को यहूदियत तौरात के अंदर या इंजील के अंदर इसी तरह बदला दिया गया. क्या? कि आदम ने गुनाह नहीं किया पहल में, पहले हव्वा ने गुनाह किया था. उन्होंने उकसाया था आदम को, हत्ता कि वो उनकी निस्वानियत और उनके हुस्न से मुतासिर होके खा बैठे, वरना आदम गुनाह करने वाले नहीं थे. तो यहूदियत के अंदर, ईसाइयत के अंदर ये बात अकीदे के अंदर शामिल है कि औरत बुराई की जड़ है, और औरत ही की वजह से सबसे पहला इंसान बुराई कर बैठा और सबसे पहला इंसान जन्नत से निकला, वरना हम सब अच्छे जन्नत ही में रहते. सबसे पहले इस्लाम इस अकीदे को तोड़ता है. नहीं, दोनों बराबर है, खिलकत के एतबार से कोई तफावत नहीं, कोई ऊंच नीच नहीं, कोई तजलील नहीं, अल्लाह की नजर में दोनों बराबर बराबर. अच्छा, आगे चलिए. नंबर दो, इबादत. इबादत कोई करता है, औरत है कम सवाब, मर्द है बढ़कर. नमाज पढ़ो मर्द के लिए 100%, औरत के लिए 80%. नहीं, अल्लाह ने जहां अमल का जिक्र किया बिल्कुल अलग खोल के जिक्र कर दिया, وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. जो कोई तुम में से अच्छा अमल करेगा, खाह मर्द हो के औरत, अलग अलग लाया, من الصالحات وهو مؤمن, काफी तम, अच्छा अमल करेगा मोमिन रहेगा. नहीं, अल्लाह ने खोल की वजाहत की, من الصالحات من ذكر او انثى, खाह वो मर्द हो के औरत, وهو مؤمن, और वो हो मोमिन, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके पूरे आमाल को कबूल करेगा और उसको जरा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा, वो जन्नत जाएगा. इसी तरह ये फरमाया सूरह निसा के अंदर, मन अमिल सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मोमिन फलनुहयीन्नहु हयातन तय्यिबा वलनजज़ीन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून. सूरह नहल के अंदर फरमाया, मन अमिल सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा, जो कोई तुम में से अच्छा अमल करेगा, खाह मर्द हो के औरत,
فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً, ہم اس کے لیے سب سے بہترین پاک زندگی دیں گے, یعنی کہاں پر, دنیا کے اندر بھی. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور ہم انہیں بہترین بدلہ دیں گے ان کے اعمال کا جو کچھ وہ کر رہے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی یہاں بھی کوئی تفاوت نہیں. اسی طرح سورہ آل عمران کے اندر فرمایا, فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ أَنِّي لَا أُضِيعُ عَمَلَ عَامِلٍ مِّنكُم مِّن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَى بَعْضُكُم مِّن بَعْضٍ فَالَّذِينَ هَاجَرُوا وَأُخْرِجُوا مِن دِيَارِهِمْ وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, ہم نے دعا قبول کی. فاستجاب لهم ربهم, ان کے رب نے ان کی دعا قبول کی. انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی, ہم کسی کے عمل کو ضائع نہیں کرتے, خواہ وہ مرد ہو کہ عورت ہو, خواہ وہ مرد ہو کہ عورت ہو, ہم نے ان کی دعائیں قبول کی, ان کے عملوں کو ضائع نہیں کرتے, ان کے عملوں میں کوئی تفاوت نہیں ہے, یہ بڑا وہ چھوٹے کا مسئلہ نہیں ہے, سب کے سب اللہ کی نظر میں ایک ہیں, جیسے جیسے انہوں نے اللہ کے راہ میں اپنے کارنامے انجام دیے ہوں گے. فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم, عورت ہجرت کی ہے, مرد ہجرت کیا ہے, ثواب میں برابر, عورت ہے تو کم نہیں, مرد ہے تو بڑھ کے نہیں, دونوں کو ایک ہے. اللہ کی راہ میں تکلیفیں سہی ہے, وَعُوذُوا فی سبیلی, تو دونوں ایک ہیں, مرد کم نہیں نہ عورت بڑھ کے ہے, نہ عورت بڑھ کے ہے نہ مرد کم ہے. فَالَّذِينَ هَاجَرُوا وَأُخْرِجُوا مِن دِيَارِهِمْ وَأُوذُوا فِي سَبِيلِ وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا, لڑے ہیں, مارے گئے ہیں, مارے ہیں, ام عمارہ ہیں, ام عمارہ عورت ہیں, احد کے میدان میں تلوار سونت کے آئی ہیں, اللہ کے رسول کی ایسی حفاظت کی ہے, خود اللہ کے رسول کہتے ہیں میں نے جہاں کہیں بھی نظر دوڑائی, جنگ کا میدان ہے, جنگ کا میدان ہے, اللہ کے رسول کی گواہی دیکھیے, کہا کہ میں جہاں کہیں بھی نظر دوڑایا ام ہمارا ہی ام ہمارا ہے. آج کا میدان جنگ ام ہمارا کا نام ہے. عورت, قاتلو وقتلو, لڑے بھی ہیں, مارے بھی ہیں, مرے بھی ہیں. لأكفرن عنكم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات, ایسے لوگوں کے ہم ان کی خطائیں معاف کریں گے, ہم جنتوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں. تو معلوم ہوا عمل کے اعتبار سے, پیدائش کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی نے عورت اور مرد میں کوئی تفاوت نہیں رکھا. آج کا سب سے بڑا نعرہ ہے اسلام مرد اور عورت میں تفریق کرتا ہے, مرد اور عورت میں فرق بیان کرتا ہے. اسلام کی نظر میں عورت لونڈی ہے, اسلام کی نظر میں عورت کو کیا ہے, قید کر دیا جاتا ہے پردے کے اندر, اسلام کی نظر میں عورت کو کیا ہے, جکڑ دیا جاتا ہے, ان کو سنکلیاں ڈال دی جاتی ہیں, کبھی وہ باپ کے محکوم ہو جاتے ہیں, کبھی وہ شوہر کے محکوم ہو جاتے ہیں. تو یاد رکھ لیجئے یہ تمام چیزیں ان کے اپنے مذاہب میں موجود تھی لیکن اسلام میں نہیں تھی. اسلام نے جکڑا نہیں, اسلام نے عزت دی ہے. اسلام میں اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے خلقت کے اعتبار سے دونوں کو برابر کر دیا, پھر اس کے بعد عمل کے اعتبار سے دونوں کو برابر کر دیا. اللہ کی نظر میں کوئی اونچا ہو سکتا ہے, وہ صرف تقوی کی بنیاد پہ ہو سکتا ہے. کوئی مرد ہے اس وجہ سے اونچا ہے, کوئی عورت ہے اس وجہ سے نیچی ہے, ایسی کوئی بات نہیں. جو جتنا عمل کر کے اللہ کا مقرب بنے گا اللہ تبارک و تعالی اس کو اتنا ہی مقرب کرے گا, اتنی ہی عزت دے گا, اتنا ہی احترام دے گا. ہاں بعض معاملات میں ایسے لگتا ہے دور سے دیکھنے سے کہ اس میں عورت کی حق تلفی کی گئی ہے. یاد رکھ لیجئے اگر ہم عمیق نظر سے دیکھیں گے, گہرائی کے ساتھ مطالعہ کریں گے تو معلوم ہوتا ہے اس میں حق تلفی نہیں ہوئی بلکہ ایک مرتبہ حق کو اور بڑھا دیا گیا ہے, حق کو اور بڑھا دیا گیا ہے. اس کی ایک بہترین مثال میں دیتا ہوں, دیکھیے پردہ ہے, پردہ بظاہر اوپر سے دیکھنے میں ایک قید ہے. کس کے لیے قید ہے, کس کے لیے قید ہے, جو اپنے رب کو نہیں مانتی. کس کے لیے قید ہے, جو اپنی آزادی خود چاہتی ہے. کس کے لیے قید ہے, جو اللہ تبارک و تعالی کے حکم کو اپنے لیے حکم ہی نہیں سمجھتی. ان تمام کے لیے تو قید ہے, ہم بھی مانتے ہیں. اللہ کی بندیوں کے لیے قید ہے, یہ تو ایک جذباتی اپیل ہے جو میں کر رہا ہوں, عقلی نہیں ہے. عقل سے میں آپ کو ضرور بے ضرور ثابت کروں گا, لیکن وقفہ ہے, چائے کا چائے لے لیں, پھر اس کے بعد کیا ہے انشاءاللہ میں اپنی تسلسل
غرض کہ میں بتا رہا تھا کہ عورت اسلام اور مغرب کی نظر میں اس میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ ہے پردہ. پردہ کیا قید ہے یا عورت کے لیے ذلت کا باعث ہے یا اس کے حق میں بہتر ہے یا اس کے حق میں احترام کا باعث ہے؟ ایک درجہ میں اوپر بڑھا رہا ہوں. تو سب سے پہلے میں تو جذبات سے اپیل کیا تھا, قید تو وہ سمجھے جو اللہ کو رب مانتی ہی نہیں ہے, شریعت کو اپنے لیے شریعت مانتی ہی نہیں ہے, وہ سمجھیں. لیکن جو اللہ کی بندیاں ہیں ان کے لیے تو اللہ کا حکم کافی ہے. لیکن ایک عام فہم فضا بن چکی ہے کہ ہم عقل سے بھی سمجھنا چاہتے ہیں کہ بات کیا ہے. تو اس حیثیت سے سمجھ لیجئے, عورت کو جو پردے کا حکم دیا گیا ہے اس کا کاز اور وجہ یہ نہیں کہ اس کے اندر کیا ہے تذلیل کا سبب ہے یا کوئی اور چیز قید کرنے کا مضمون پایا جاتا ہے, بلکہ یہ ہے کہ عورت کو عزت دینا مقصود ہے. کن سے؟ ان لوگوں سے جو عورتوں کے چور ہوتے ہیں, ان لوگوں سے, ان مردوں سے, ان نگاہوں سے, ان لوگوں سے جنہوں نے عورتوں کے عزتوں پہ ڈاکے ڈالنے کے پروگرام کرتے ہیں. کس ذریعے سے کرتے ہیں؟ آنکھوں سے کرتے ہیں, جذبات سے کرتے ہیں, خیالات سے کرتے ہیں, حرکات و سکنات سے کرتے ہیں, افعال سے کرتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان سے محفوظ بھی کر دیا اور ایک درجہ ان کا رتبہ بھی اس حیثیت سے بڑھا دیا کہ بدبخت تو کن سے کھیلتے ہو, کن سے کھیلتے ہو, کن پہ بری نظر ڈالتے ہو؟ وہ جن کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ مقام دیا. کیا مقام دیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ عورت کی عزت, عورت کی عزت اگر وہ کتاب اللہ کی ماننے والی ہے تو عورت کی عزت اور کعبۃ اللہ کا پردہ, اس کی عزت دونوں برابر ہیں اس کی عزت کے لحاظ سے. اگر وہ اللہ تبارک و تعالی کو ماننے والی ہے, اگر وہ اللہ تبارک و تعالی کے احکامات پہ چلنے والی ہے کہ کوئی اسلامی معاشرے میں ایک بندہ اٹھ کے انگلی بتا دے, ایک بندہ اشارہ کر دے کہ یہ جو جا رہی ہے فلاں کاس کے لیے جا رہی ہے, فلاں کر رہی ہے, یہ بدکاری کر رہی ہے, یہ کوئی دوسرا الزام جو اس کی عزت کے منافی ہو, تو شریعت نے کیا حکم رکھا ہے پتا ہے؟ والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء فجلدوہم ثمانین جلدہ ولا تقبلوا لہم شہادۃ ابدا. جو کوئی پاک دامن عورتوں پہ تہمت لگائیں, الزام دریں, ایسی ویسی بات ان کی طرف منسوب کریں تو ان کے لیے چار گواہ لانے چاہیے. اگر نہ لا سکے چار گواہ, خالی خولی ان کی عزت پہ حملہ کریں تو ان کو کیا ہے ثمانون جلدہ, 80 کوڑے لگاؤ. ایک عزت پہ حرف, ایک عورت کے لیے آپ کہیں کہ فلاں بدکار ہے, ایک عورت کے لیے آپ کہیں کہ فلاں کا چالو چلن ٹھیک نہیں ہے, بے بنیاد طور پہ الزام لگا دے. ان کی عزت کو اتنا محفوظ کیا گیا, اتنا احترام دلا گیا کہ کسی شریعت میں سوچ بھی نہیں سکتے, کسی مذہب میں سوچ بھی نہیں سکتے, کسی کے عقل و دماغ میں یہ بات آ بھی نہیں سکتی کہ اتنا اونچا مرتبہ کہ صرف ایک حرف اگر آپ ان کی زندگی پہ لگائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے 80 کوڑے لگواؤ ان کو اور پوری زندگی کے لیے کبھی ان کی شہادت قابل قبول نہیں ہوگی. ولا تجعلوا لهم شهاده ابدا, کہ پھر اس کے بعد ان کی کوئی شہادت اللہ کی نظر میں قابل قبول ہی نہیں ہوتی ہے. اتنا باعزت مقام دینا ہے اس پردے کے ذریعے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, کسی جویلری شاپ میں چلے جائیں, کسی سنار کے دکان پہ چلے جائیں, دیکھیے مال وہ شوکیس میں رکھتا ہے آپ کو دکھانے کے لیے, بہت سا مال سامنے پڑا ہوا ہوتا ہے, لیکن آپ اس سے پوچھیں کوئی قیمتی ہیرا مجھے دکھاؤ, کوئی قیمتی سیٹ مجھے دکھاؤ جس کے اندر موتی جڑے ہوئے ہوں, تو اندر سے دراز سے نکالے گا, اندر سے ڈرار سے نکالے گا اور دکھائے گا. آپ اس سے پوچھیں کہ یہ شوکیس میں کیوں نہیں رکھا ہے اس کو, یہ نمائش کے طور پہ جو تم نے رکھا ہوا ہے یہ مال اس میں کیوں نہیں رکھا ہے, یہ اٹھا کے اندر دراز میں کیوں رکھا ہے؟ تو وہ کہے گا یہ وہ نہیں ہے, وہ یہ نہیں ہے, یہ بہت قیمتی ہے. چوروں کے ڈر کی وجہ سے ہم اس کو دکھلانا بھی نہیں چاہتے, ہم اٹھا
کہ اس کو دراز میں رکھتے ہیں, کوئی مخصوص گاہد آتا ہے تو اس کو دیتے ہیں. بعین ہی وہی مثال ہے, انسانی معاشرے کے اندر عورت اتنی معزز ہے, عورتوں کے عصمتوں کے چور, عورتوں کے عصمتوں کے لٹیرے, عورتوں کی عزت کو پاش پاش کرنے والے ایسے موجود ہیں معاشرے کے اندر. تو اللہ تبارک و تعالی نے تقریباً بلندی دی, بلندی دی, بلندی دی, کہا کہ ان کو شوکیس میں نہیں رکھنا ہے, ان کو نمائش نہیں بننا ہے, یہ محفل کا چراغ نہیں بنیں گے, یہ معزز ہیں, یہ معزز ہیں, یہ حوا کی بیٹیاں ہیں, ان میں عائشہ ہیں, ان میں فاطمہ ہیں, ان میں زینب ہیں, ان میں کلثوم ہیں, یہ نہیں ہو سکتے, یہ عزتیں ان کی کم نہیں ہو سکتی, یہ بلندی چاہتی ہیں, یہ بلند بیٹیاں ہیں, یہ اسلام کے لیے بلند معیار ہیں, ان کو بڑھاؤ, ان کو بڑھاؤ, ان کو بڑھاؤ. منافقین کی کوئی ایک نظر ان پہ نہ پڑے, کوئی بدبخت ان کی طرف ترچی نگاہ سے نہ دیکھے, کوئی ان کی طرف الزام نہ دھرے, کوئی ان کی طرف فحشکاری کا الزام نہ کرے, کوئی ان کے ساتھ لے ایسا غلط حرکت نہ کرے, کوئی ان کے ساتھ فحش حرکت نہ کرے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اتارا, یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یذنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین. اے نبی آپ کہہ دیجئے آپ کی بیویوں سے قل لازواجک و بناتک آپ کی بیٹیوں سے, و نساء المؤمنین اور تمام مومنین کی بیٹیوں سے, تمام مومنین کی عورتوں سے, سب کے سب عورتوں کے لیے قانون بنا دیجئے. کیا؟ قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یذنین علیہن من جلابیبہن, وہ اپنے چہروں کے اوپر سے گھونگٹ ڈال لیا کریں. جلباب اس کی جمع ہے, جلابیبہن جلاب جلباب کی جمع ہے. جلباب کیا ہے؟ تفسیر قرطبی اٹھا کے دیکھ لیجئے, ابن کثیر اٹھا کے دیکھ لیجئے, جتنے قدیم مفسرین ہیں, جتنے عربی تفسیریں لکھی گئی ہیں اس میں اٹھا کے تشریح دیکھ لیجئے. جلباب وہ چادر ہوتی ہے جو ایکسس کپڑے کے, کپڑا نہیں. یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے آج امت مسلمہ کے اندر, اور امت کا ایک گروہ بھی اس کو ہوا دے رہا ہے. کہتے ہیں کہ پردہ اترا, تو پردہ کیا ہے جی؟ جسم کو چھپانے کے لیے اترا, چہرے کو چھپانے کے لیے نہیں. تو چہرہ کھلا رکھو, بدبختی ہے. عرب کی عورتیں اپنا جسم چھپاتی تھی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آج سے 1400 سال پہلے عرب کا جو معاشرہ تھا وہ ویسٹرن کلچر تھا؟ کیا وہ نکر پہن کے باہر پھرا کرتی تھی؟ کیا ان کا لباس یہی تھا جو آج ہم دیکھتے ہیں؟ کہاں پہنچ گئی یہ عقلیں؟ یہ تو پورا لباس پہنا کرتی تھی. پردہ تو اترا تو اس وجہ سے اترا کہ ان کے چہرے ڈھانپ دے, انہیں امتیاز دے دے, انہیں محترم بنا دے. بدبخت منافقین مدینے کے چوراہوں پر, مدینے کی گلیوں میں, اور خاص کر قضاء حاجت کے وقت جب جاتے تھے امہات المؤمنین اور اسلام کی بیٹیاں, ان پہ لان تان کرتے تھے, ان سے مذاق کرتے تھے, اندھیرے کا ماحول ہوتا تھا. جب اللہ کے رسول سے آ کے شکایت کرتی صحابی تو کہا کون؟ بتایا گیا کہ فلاں منافق یا فلاں شخص. جب اس کو بلا کے پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ معاف کر لو جی, میں تو سمجھا تھا کہ یہ لاؤنڈی ہے, مجھے پتا ہی نہیں تھا کہ یہ کیا ہے, انصاری عورت ہے, مجھے پتا ہی نہیں تھا کہ یہ مسلمان معزز ہے. تو اللہ نے کہا کہ اچھا یہ بہانہ بناتے ہو, تو لاؤنڈیوں میں اور مسلمان معزز آزاد عورتوں میں فرق ہو جائے. کہا کہ تم پورا اوڑو, یہ جو اوڑنا چاہتے ہیں اوڑتے رہے. بدن کو چھپانے کے لیے پردہ نہیں آیا, وہ تو چھپاتی تھی. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, آج کا معاشرہ نہیں تھا مدینے کا, جاہلیت کے معاشرے میں بھی ملتا ہے کہ وہ لوگ بھی پورا بدن چھپاتے تھے. ساڑی بھی یہاں کی ایجاد ہے, ساڑی یہاں کی ایجاد ہے جس میں پیٹ کھلا ہوا ہے. سب سے زیادہ عورت کے لیے نامناسب کسی قوم کا لباس ہے تو وہ ہمارا ہے, ساڑی کا. یہ بھی نہیں تھا, میکسی کا رواج ملتا ہے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, جاہلیت کے زمانے میں. وہ عورتیں بھی پورا اپنی بدن ڈھانپا کرتی تھی, حتیٰ کہ بعضوں کے بارے میں آتا ہے کہ پردہ بھی ملتا ہے. جو معزز خواتین ہوا کرتی تھی خاندان قریش وغیرہ کے بڑے بڑے, وہ پردہ بھی کیا کرتے تھے. اور یہ پردہ سب سے پہلے انسانوں کے اختراع میں اسی وجہ سے آیا کہ یہ تعظیم اور عزت کی نشانی سمجھا جاتا تھا. آپ کو میں بتاؤں, ہم نے بھی پڑھا ہے تاریخ میں, جو بڑے بڑے بادشاہ ہوا کرتے تھے, دربار لگتا تھا ان کا, تو بادشاہ آمنے سامنے نہیں بیٹھا کرتے تھے, پردے کے پیچھے بیٹھا کرتے تھے تاکہ عام درباری بادشاہ کا دیدار نہ کر سکے. عام درباری
बादशाह का दीदार ना कर सकें, सिर्फ मुअज्जज दरबारी जो होता था वो सामने आता और सवाल जवाब होता, फिर इसके बाद वहां से रुखसत हो जाता, सब कुछ पर्दे के पीछे से होता और बादशाह बैठता उठ के चला जाता। जब कभी बहुत बड़ी नुमाइश या कोई ईद का दिन होता तो जब कभी रूबरू बादशाह बैठा करते था कि क्या है अपने दीदार से मुशर्रफ करवाए, तो पर्दा इज्जत था, मर्द भी किया करते थे बादशाह भी किया करते थे, ये तजलील की निशानी नहीं, अपने चेहरे को खोलना तजलील की निशानी है, अपने हुस्न की नुमाइश ये है तजलील की निशानी, अपने हुस्न को औरों के लिए आप खुला छूट दे देना कि जो चाहे ले देखे लुत्फ करे, हाथ भी मिलाओ क्या जी, पुराने जमाने में देखो जी नो हाथ नहीं मिलाते, कहते हम कहते हैं समझते हैं हाथ मिलाना ठट्टा मजाक करना तंज करना हंसी मजाक की महफिलें जमाना लुत्फ लेना ये सब का सब हमारे कल्चर के लिए एक आजादी की निशानी है। याद रख लीजिए ये आजादी की निशानी नहीं, ये उन लोगों की निशानी है जो औरतों के इस्मतों के लुटेरे हैं, जो औरतों के इस्मतों के चोर हैं, जो औरतों के इस्मतों के कज़ाक हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबा जैसी मखलूक को अंबिया के बाद सबसे मुअज्जज़ तरीन कोई ग्रोह हो सकता है वो कौन है, वो सहाबा हैं जिनके दिल पाक, जिनके दिल इतने पाक कि अल्लाह कहता है हमने मांझ के देख लिया, हमने मांझ के देख लिया उनके दिलों के अंदर क्या भरा हुआ है, तकवा तकवा तकवा, सिर्फ तकवा भरा हुआ है, इसके अलावा कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। لم تحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم, उनके लिए मगफिरत है, बहुत बड़ा अजर है ऐसी महफिल के लिए। अब इधर आइए ये मर्द सहाबा, इधर आइए ये उम्महातुल मोमिनीन, कौन है उम्महातुल मोमिनीन, कौन है मोमिनीन की माए हैं, रूहानी माए, किसी माँ के जो जाती तौर पर हो उसके बारे में भी कोई बेटा बदख्याली नहीं कर सकता, कितना लुच्चा क्यों ना हो, कितना लफंगा क्यों ना हो, कितना गिरा हुआ क्यों ना हो, कितना अदना क्यों ना हो, अपनी माँ के बारे में जो नसबी हो उसके बारे में कोई बुरा ख्याल नहीं ला सकता। तो जो रूहानी माएँ हैं, जो अल्लाह के रसूल की बीवियाँ हैं, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहतरम बीवियाँ हैं, उनके हरम के अंदर हैं, उनके बारे में कैसे लाएगा कोई अदना मुसलमान हजरत आयशा के बारे में, हजरत सफिया के बारे में, हजरत खदीजतुल कुबरा के बारे में, हजरत मैमूना के बारे में, हजरत जुवेरिया के बारे में, हजरत उम्म सलमा के बारे में कोई ला सकता है? हमारी नसबी माएं हजार कुर्बान एक आयशा पर, एक खदीजतुल कुबरा पर, एक मैमूना पर, एक जुवेरिया पर। इन उम्महातुल मोमिनीन का ग्रोह एक तरफ, इन सहाबा का ग्रोह एक तरफ, दोनों के दिल पाक, दोनों मुतहर, दोनों अल्लाह की नजर में मुकर्रब, तकवे से भरे हुए दिल। लेकिन अल्लाह कहता है सूरह अहज़ाब के अंदर, वइज़ा सअलतुमूहुन्न मताअन वइज़ा सअलतुमूहुन्न मताअन फसअलूहुन्न मिन वराई हिजाब ज़ालिका अतहरु लिक़ुलूबिकुम वक़ुलूबिहिन। अगर तुम एक दूसरे से कोई बात करना चाहो, कोई सवाल करना चाहो, कोई पूछना चाहो, किसके बारे में, कोई लंबी चौड़ी मीटिंगें नहीं है, घर के मामलात में कोई कहता है कि जरा गिलास दे दो, घर आए हैं, नबी के घर आए हैं, नबी के घर दावत को आए हैं, अंदर अजवाज मुतहरात हैं, बाहर सहाबा बैठे हुए हैं, कोई एक जरूरत पड़ गई, कोई सहाबी जाता है उम्महातुल मोमिनीन से कहता है कि ऐ मेरी माँ ये फलां दे दो, ये चीज उठा के दे दो। वइज़ा सअलतुमूहुन्न मताअन, किसी मता के बारे में, किसी दुनियावी चीज के बारे में तुम सवाल करो इन अजवाज मुतहरात से। वइज़ा सअलतुमूहुन्न मताअन फसअलूहुन्न मिन वराई हिजाब, कि तुम एक दूसरे से बेहिजाबाना सवाल नहीं करोगे, हिजाब के साथ सवाल करो। आज कहते हैं कि चेहरे का पर्दा नहीं है, आज कहते हैं बहुत से जो मुसलमान हैं, जो मुवहिद हैं, जिनकी नमाजें हैं, जिनके रोजे हैं, बड़ा दर्द होता है मेरे दिलों को जब वो चेहरे का पर्दा निकालते हैं। फिर पर्दा किसका रहा है, किसका रहा है? औरत का चेहरा क्या औरत की आवाज पर्दा है? नमाज में गलती करता है इमाम, नमाज में गलती करता है इमाम, तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि मर्द हो तो सुभान अल्लाह कहें, औरत हो तो यूं यूं हाथ पे हाथ मारे, आवाज भी नहीं सुन सकता, आवाज पर्दा है।
आवाज पर्दा है, चेहरा पर्दा नहीं। क्या हुस्न की निमाइश आवाज से ज्यादा चेहरे में नहीं है? लड़की देखने जाते हैं तो क्या देखते हैं? हाथ पांव देखते हैं। देख क्या के क्या खूबसूरत थी भाई बच्ची, मैं फौरन अपने बेटे का निकाह कर देता हूं, सब बोलते क्या क्या देखते? चेहरा देखते। इस चेहरा सरापा हुस्न नहीं बल्कि पूरे जिस्म की अक्कासी करता है। उसको आप निकाल दे पर्दे में से, कहे कि मैं पर्दा करती हूं, फला इमाम का फतवा है। याद रख लीजिए, ये तहरीक ही मिस्र से गलत अंदाज में उठी थी। इस्लाम को नुकसान पहुंचाने के लिए मगरबी तहजीब ने मिस्र में एक जमात बनाई जो सबसे पहले आज से 100-150 साल पहले उठी थी। ये तहरीक जिसने सबसे पहला नारा बुलंद किया कि इस्लाम में क्या है, पर्दे का कोई चेहरे का कोई पर्दा नहीं है, पर्दा है जो सिर्फ अपने जिस्म को ढांक दो। यही इज्जत का मेयार है सबसे पहले कि आप पूरा जिस्म ढांपे। जब ये आयत उतरी तो हजरत आयशा बयान करती है कि अंसार की औरतें सबसे अच्छी औरतें हैं जिन्होंने अपनी चादरें फाड़ फाड़ के जिलबाब बनाया, बड़ी बड़ी चादरें बनाया, फिर इस अंदाज में ओढ़ के निकलती थी कि कोई हिस्सा नजर नहीं आता था, ताकि मालूम हो जाए कि ये अंसार की मुअज्जज तरीन औरत है। ये जिल्लत नहीं है, ना इसका मफहूम यह है कि आप इसका पहन के जहां चाहे फिर और इस्लाम का नाम देके मैं पर्दा करती हूं। ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने का पर्दा चेहरे का पर्दा हुआ करता था। यही पर्दा है, यही इम्तियाज है, यही एहतराम है। अब आइए इस मजमून पे भी मैं रोशनी डालता हूं। ये औरत अरब के लिहाज से क्या थी, मगरिब में आई तो क्या बनी, इस्लाम ने क्या दे दिया? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में औरत कोई हैसियत नहीं रखती, आर तसव्वुर किया जाता, पैदा होती तो जिंदा दरगोर हो जाती, जिंदा दफना दी जाती, पूछने वाला कोई नहीं, कानून कोई नहीं होता, बाप को कोई नहीं पूछता, बल्कि बाप छुपता फिरता जब उसके यहां कोई लड़की पैदा हो जाती। अल्लाह तबारक व तआला दो जगह इसका जिक्र किया है, वइदा बुश्र अहदुहुम बिल उनसा ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به ايمسكه على هون ام يدسه في التراب الا ساء ما يحكمون। जब किसी को कहा जाता तुम्हारे यहां लड़की पैदा हुई, आज भी हैं बहुत से बाप, आज भी हैं बहुत से घराने जो इसका एक मंजर पेश कर रहे हैं। अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए जानिए, अल्लाह तबारक व तआला ने औरत को बड़ी ताजीम दी है। अभी मैं अहादीस में बतलाऊंगा कितनी ताजीम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों के बाप को खुसूसी तौर पर जन्नत की बशारत दी है, बेटियों के बाप, बेटों के बाप को कोई खुशखबरी नहीं आई है। और आपको बतला दूं लुत्फ की बात, अल्लाह के रसूल ने बेटों के नहीं बेटियों के बाप बने। अगर शर्फ बेटा होता, कायनात का महबूब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह तबारक व तआला को सबसे ज्यादा पसंद है, तमाम के तमाम बेटे देता, कोई एक ही बेटी नहीं देता, जबकि अल्लाह तबारक व तआला ने ज्यादा बेटियां दी और कोई एक बेटा भी ऐसा नहीं दिया जो जवानी की उम्र को पहुंचे, सब छोटे में इंतकाल कर गए। जितने कुछ जवानी में पहुंचे इस्लाम कबूल किया सब बेटियां हैं, ज़ैनब हैं, उम्मे कुलसूम हैं, रुकैया हैं, फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हुम हैं, अन्हुन सब के सब बेटियां हैं, कोई एक बेटा नहीं। तो अल्लाह तबारक व तआला मंजर कशी कर रहा है अरब की, जब अल्लाह के रसूल नहीं आए थे, जाहिलियत की बेटियां क्या थी उनके लिए, आर थी, बेटियां क्या थी, शर्म का बाइस थी। वइदा बुश्र अहदुहुम बिल उनसा, जब उसको खबर दी जाती है तुम में से किसी का कि तुम्हें बेटी पैदा हुई है, वल्ला वजहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम, गम से उसका चेहरा सियाह हो जाता है, दिल गम से भर जाता है, मैं बेटी का बाप बन गया, जहेज तैयार करना, जहां जाए लानत होगी, पैसा तैयार करना पड़ेगा, इसको पालना पड़ेगा। ये कैफियत है जो अरब के माहौल में थी। आज भी नहीं सोचते, आज भी ये बार नहीं है, बेटियां, बेटा पैदा हुआ तो लड्डू गते, बेटी हुई तो क्या भी नहीं, नहीं तो सड़ी पड़ी कहते भी झांगड़ी आदि आदि दे लेते भी चलता जी, वो कौन पूछता है उसे। लेकिन बेटे को लड्डू देंगे, दो दो देंगे, आर्डर दे को बना को देंगे, ये कैफियत कैसे पैदा हुई, यही है जो आज भी है।
بس رسومات بدل کے. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءٍ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ. اس خبر کو لے کے چھپتے چھپتے پھرتا ہے کہ کہیں کوئی باپ یہ بیٹی کا باپ نہ کہہ دے, اور سوچتا ہے اپنے دماغ میں کیا اس کو زندہ چھوڑ دوں یا زمین کے اندر دفنا دوں. اللہ پوچھتا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ, جتنی ایسی بچیاں ہیں جنہوں نے اس کے وجہ سے لڑکی پیدا ہوئی ہے اس وجہ سے زندہ دفنا دیا ہے, کل قیامت کے دن اللہ حشر کے میدان میں ان کو اٹھائے گا, پوچھے گا کس جرم کے پاداش میں تمہیں دفنا دیا گیا. موعودت سئلت, کس جرم کے پاداش میں تمہیں دفنایا گیا ہے. اللہ کے رسول کے پاس مدینہ منورہ کا زمانہ ہے, اسلام قبول کرنے ایک صحابی آتے ہیں بدوی قسم کے, مسند دارمی کے اندر موجود ہے, سنن دارمی کے اندر موجود ہے روایت, کئی طرقوں سے آئی ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ہم نے پچھلے جاہلیت میں جو اعمال کیے تھے اللہ معاف کر دے گا. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ ہاں اسلام تو تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ہاں یہ بات تو مجھے کچھ ڈھارس بنداتی ہے, لیکن دل میں ایسا بوجھ ہے کہ میں نے ایک ایسا کام کیا ہے میں آپ کو بھی بتلانا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اچھا بتلاؤ کیا ہوا. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول میرے گھر میں ایک لڑکی پیدا ہوئی تھی میری بیٹی, میں کہیں باہر گیا ہوا تھا سفر میں تھا, مجھے پتہ ہی نہیں تھا میری بیوی جو حمل سے ہے وہ لڑکی پیدا ہوئی ہے اس سے. بہت عرصے بعد جب میں آیا گھر کو تو اس وقت تک وہ بڑی ہو چکی تھی, کھاتی پیتی تھی, میرے سے کھیلتی بھی تھی. اور جب میں آیا تھا ماں نے نہ بتایا مجھے, یعنی بیوی نے نہ بتایا مجھے کہ یہ میری ہی بیٹی ہے, میں سمجھتا تھا کہ پڑوس کی بیٹی ہے, تو میں بھی اس سے کھیلتا تھا. ایک زمانہ ایسا ہوا کہ وہ مجھے بہت محبوب ہونے لگی, میں اس کا انتظار کیا کرتا تھا. میری بیوی میرے ڈر کی وجہ سے وہ کسی اور گھر میں پال رہی تھی, وہ کچھ دیر کے لیے میرے گھر آ جایا کرتی تھی, کھیلتی تھی, چلے جاتی تھی, لیکن میں اس کے ساتھ کھیلتے کھیلتے ایک ذرا سے ذیلی تعلق پیدا ہو گیا. تو جب بیوی نے دیکھا کہ ایک طرح کا بہت زیادہ محبت اور دلی تعلق پیدا ہو گیا ہے, تو ایک مرتبہ مذاق مذاق میں بات بات میں کہا کہ جانتے ہو تم یہ جو آتی ہے یہ کس کی بیٹی ہے. پوچھا کہ کس کی, کہا کہ تمہاری بیٹی ہے. بس یہ کہنا تھا کہ میرے جسم کا میرے دل کے اندر کا تمام محبت تمام موعد سب کچھ ختم ہو, انگار سے اٹھنے لگی, میں بیٹی کا باپ کہلاؤں یہ ذلت میرے لیے. کہا کہ اتنا چھپایا کیوں تم نے, کہا کہ اسی وجہ سے چھپایا تھا, تم اس کو زندہ گاڑ دو گے. کہا کہ اب بھی تو گاڑوں گا. پھر میں موقع کے طاق میں رہنے لگا, تو ایک دور ایسا بھی آیا کہ مجھ پہ اعتماد کر کے اس کی بیوی یعنی بچی کی ماں کبھی کبھار بچی کو ساتھ میں بھی بھیج دیا کرتی تھی. تو میں ایک مرتبہ دل میں پورا ارادہ کر لیا, تہیہ کر لیا, بچی کا ہاتھ پکڑا, سیر کے بہانے لے کے گیا. دور جب پہنچ گیا تو بچی کو بٹھا کے اس کی قبر اس کے سامنے تیار کرنے لگا. ایک روایت میں ہے کہ ایک کنواں نظر آیا, دونوں روایت. جب قبر تیار ہو گئی تو میں نے قبر کے کنارے, وہ پوچھ رہی تھی, جب میں قبر تیار کر رہا تھا تو اس کی مٹی میری داڑھی کے اوپر پڑ رہی تھی, اور وہ بچی بالکل معصوم طریقے سے آ کے کہتی تھی کہ دیکھیے ابا جان داڑھی میں بال ہیں, داڑھی میں کیا ہے مٹی ہے, اور وہ جھاڑتی جاتی تھی میری داڑھی, صاف کرتی جاتی تھی. تبھی بھی مجھ پہ رحم نہ آیا, حتیٰ کہ جب پورا گھڑا تیار ہو گیا تو میں نے قریب آیا اس کو دھکا دے دیا اور مٹی ڈالنے لگا. وہ مرتی مرتی بھی ہائے ہائے چیختی رہی کہ ابا جان کیا کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں, لیکن تبھی بھی مجھے کوئی رحم نہیں آیا, یہاں تک کہ میں اس کو دفنا کے چھوڑ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعہ سن رہے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آخری منظر جب سن رہے تھے تو صحابہ بیان کر رہے ہیں کہ خود اللہ کے رسول کے آنسو مبارک داڑھی تر کر رہے تھے, اتنا روئے اتنا روئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, داڑھی تر ہو گئی. صحابہ نے دیکھا تو کہا کہ تم نے ناحق اللہ کے رسول کو رنج پہنچایا ہے. اس نے کہا کہ رنج نہیں, اور اللہ کے رسول نے بھی مدافعت کی, دیکھو اس کو کچھ نہ کہو, وہ دل کی آہ ہے جو وہ بیان کر رہا ہے. اللہ کے رسول نے پوچھا کہ اچھا یہ واقعہ میں پھر ایک بڑی محفل جماتا ہوں پھر تم کہو گے؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول پھر کہوں گا. صحابہ کو خصوصی طور پر جمع کیا, کہا کہ اب ان سب کے سامنے واقعہ بیان کرو, سب کے سامنے پھر واقعہ دہرایا. پھر اللہ کے رسول نے زار و قطار رویا, پھر کہا کہ پھر بیان کرو, پھر بیان کیا, پھر زار و قطار رویا,
फिर कहा कि फिर बयान करो, फिर बयान किया, फिर ज़ारो कतार रोया। तो ये थी वो कैफियत जो अरब में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे इस्लाम में औरत का मुकाम बतलाया, कैसे इनके लिए जन्नत की बशारतें दी, मुस्लिम की रिवायत, तिर्मिजी की रिवायत, अहमद की रिवायत, इब्ने माजा की रिवायत, इन तमाम में ये अल्फाज आए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम में से अगर कोई तीन बहनों को या तीन बेटियों को, तीन बहनों को या तीन बेटियों को जिसको अल्लाह तबारक व तआला दे और वह उसको अच्छी तरबियत करे, ना उसको हकीर जाने, ना बेटों पे तरजीह दे। माएँ सुन रही हैं, मैं इल्तिजा कर रहा हूँ, माएँ सुन रही हैं, मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ, बेटा है बेटी है, कभी इस पे तरजीह नहीं देना कि बेटा मेरा पहला है बेटी को मैं बाद में दूंगी। नहीं, अल्लाह के रसूल ने मना किया है अपने औलाद के दरमियान अदल कायम करो। मेरे बहनों, मेरी माओ, जो कुछ यहां बैठे हुए, सबसे इल्तिजा कर रहा हूं, औलाद के दरमियान कभी तफरीक ना करना, और खासकर इस बुनियाद पे कभी तफरीक ना करना कि ये बेटी है वो बेटा है, बेटा मुझे महबूब है। अल्लाह के रसूल ने साफ अल्फाज में कहा है एक बंदा जो अपने तीन बेटियों या तीन बहनों को कभी किसी बारे में जिल्लत ना दे, कभी अपने बेटे पर तरजीह ना दे और अच्छी तालीम दे और उनको अच्छी शादियां करके दे दे, तो याद रखो उसकी जमानत जन्नत में मैं लेता हूं, जन्नत उसके लिए वाजिब हो जाएगी और जन्नत में मैं और वो ऐसे होंगे। शहादत की उंगली और उसके बाद की उंगली को मिला के बतलाया कि ऐसे होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा कहाँ जन्नत में, उस दर्जे पे कौन पहुंच सकता है। अल्लाह के रसूल उन माँ बाप के लिए कहते हैं जो बेटियां हैं उनके लिए और उन्होंने सही तरबियत कर दी और सही तालीम दे दी और उनको बढ़ा दिया यहाँ तक कि वो अच्छी तरबियत पाके अपने अपने घरों की हो गई, तो उनके लिए जन्नत ही वाजिब नहीं है। अल्लाह के रसूल कहते हैं कि उनको मेरी मईयत में जन्नत में रखा जाएगा, मेरा जो दर्जा होगा उस दर्जे पे वो भी रखे जाएंगे। एक सहाबी मजमे में से उठे, अल्लाह रहम करे उस सहाबी पे, अल्लाह रहम करे उस सहाबी पे, हमारी कितनी मुश्किलों को हल कर दिया। देखिए एक सहाबी उठे, कहा कि अल्लाह के रसूल आपने तो तीन के लिए गारंटी दी है, क्या दो के लिए भी गारंटी है, क्या दो के लिए भी गारंटी है। कहा कि हाँ दो के लिए भी यही गारंटी है, हाँ दो के लिए भी यही गारंटी है। अल्लाह इब्ने अब्बास पर रहम करे, अल्लाह करोड़ करोड़ उन्हें जन्नत दे, क्या उन्होंने और मसला हल कर दिया। कहा कि वहां मजमे में उठने वाला दो के खत्म कर दिया, तहदीद कर दी, लेकिन मैं समझता हूं अगर उस मजलिस में कोई उठ के ये पूछता ए अल्लाह के रसूल एक के लिए भी यही गारंटी है, तो भी अल्लाह के रसूल यही कहते, तो भी अल्लाह के रसूल यही कहते। ये है औरत, इसकी इज्जत, इसकी तौकीर इस्लाम ने यूं की। जाहिलियत के जमाने में जो जिंदा दरगोर करते थे, जिंदा दफना देते थे, एक जमाना आया फतेह मक्का के मौके पर हजरत हमजा की छोटी बेटी गज़वे उहद में हमजा शहीद, मक्के में खानदान, उनका छोटी बच्ची दौड़ती हुई चचा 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 कह के अल्लाह के रसूल से लिपट गई। फतेह मक्का के मौके पे हजरत हमजा की बेटी, बेटी बेटा नहीं बेटी, अल्लाह के रसूल खुशी से गोद में उठा ली, प्यार करने लगे। एक जमाना बेटियों का कोई पुरस्तान हाल नहीं, बेटी आर और शर्म, बेटी पैदा हो तो दफना देते। अभी चंद साल पहले का जमाना, इस्लाम आया, तरबियत की, यहां देखो, यहां देखो क्या हो रहा है। अल्लाह के रसूल उठा लिए, खुद पालना चाहते हैं, तीन दावेदार बेटी को पालने के लिए, तीन दावेदार। हजरत अली आए, कहा कि अल्लाह के रसूल हक मेरा है, मुझे दे ये बेटी, मैं पालूंगा। क्यों? मेरे चचाजाद भाई हैं हमजा, मेरे कजिन की बेटी है, मैं पालूंगा। इसी में इनके भाई जाफर आए, उन्होंने कहा कि नहीं अली को नहीं दे सकते आप, इसकी माँ उसकी खास बहन मेरी बीवी है, यानी मेरी बीवी इसकी खाला है, तो मैं ही पालूंगा। इधर हजरत ज़ैद इब्न हारिसा आ गए, उन्होंने कहा कि हमजा मेरा दीनी भाई है, आप ही ने भाई बनाया था, भाई का हक ज्यादा है, मैं इसका चचा हूं, मैं पालूंगा। तीन अशखास एक मुकदमे में, एक बेटी के लिए, पराई बेटी, किसी की बेटी,
कौन पूछने वाला कोई नहीं था, पुरसान हाल कोई नहीं था। यहां देखिए इस्लाम ने क्या इज्जत दी, क्या तौकीर दी, क्या एहतराम दिया। लड़ रहे हैं, मुकदमा पेश कर रहे हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, ऐ अल्लाह के रसूल किसी ना किसी तरह मुझे दे दे। अली कहते हैं कि मुझे दे दे, जाफर कहते हैं कि मुझे दे दे, ज़ैद इब्न हारिसा कहते हैं कि मुझे दे दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि खाला बमंजिला माँ के होती है, खाला बमंजिला माँ के होती है, तो जाओ जाफर तुम ले जाओ इस बेटी को। ये मंजर कैसे है, ये कैसे बदल गया इतनी मुद्दत के अंदर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे ये तालीम दी, क्या औरतों की यहाँ तौकीर रही है, यहाँ औरतों की इज्जतें क्या लुट रही थी कि इतनी बड़ी इज्जत बेटी को मिल गई। नहीं नहीं नहीं, इस्लाम तो सरापा औरतों को नीचे से उठाकर, जहां उन्हें कोई इंसान नहीं समझता था, जहां उन्हें कोई मुतनफ्फिस नहीं समझता था, कहां उन्हें रूह भी नहीं समझता था, उनके अंदर रूह भी मौजूद नहीं होती थी, वो कुत्ते बकरी बैल से भी ज्यादा गिरी हुई हालत में थी, तो इस्लाम ने उन्हें उठाया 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 इतने मुअज्जज मुकाम पे लेके चले गए हैं कि इससे बढ़ के कोई और मुकाम नहीं दे सकते। ये मगरबी तहजीब दरअसल क्या है, ये सिर्फ नुमाइश है। वहां पर इज्जतें लुट रही हैं, माँ बाप की कोई कदर नहीं, भाई बहनों की कोई कदर नहीं, औरतों की कोई इज्जत नहीं, नुमाइश है, खिलौना बना के रह गया है। ये हवस के पुजारी हैं, ये हवस के पुजारी हैं, ये इज्जतों के लिटेरे हैं, ये कज्जाक हैं औरतों के, ये चोर हैं औरतों के, जिन्होंने ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए आजादी के नाम पे, नुमाइश के नाम पे, फैशन के नाम पे, फला क्या फन के नाम पे, आर्ट के नाम पे, तमाम इज्जतों को पामाल करके रख दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने इससे महफूज करके असल मुकाम अता किया, असल मुकाम एक हैसियत एक औरत की इन चारों के अंदर, इसके अलावा कोई और नहीं होती। या तो माँ होती, या तो माँ होती, या तो बेटी होती, या तो बहन होती, या तो बीवी होती, ये चार हैसियतें हुआ करती हैं मुसलमानों। इन चार हैसियतों में आप देख लें इस्लाम ने क्या उरूज दिया है उन्हें। सबसे पहले माँ, माँ की इज्जतें, माँ की इज्जतें इस्लाम ने वो दी हैं जिसका तसव्वुर किसी इंसान नहीं कर सकता है, जिसके तसव्वुर में किसी मजहब के अंदर ये बातें लिखी नहीं गई हैं। इतना बुलंद कर दिया, इतना बुलंद कर दिया कि अल्लाह तबारक व तआला अपने कलाम पाक में पूरे सात मरतबा वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक का हुक्म दिया है। वइज़ अख़ज़ना मीसाक बनी इसराइल ला तअबुदूना इल्लल्लाह वबिल वालिदैन इहसाना वअबुदुल्लाह वला तुशरिकु बिही शै वबिल वालिदैन इहसाना ووصينا الانسان بوالديه حملته امه ووصينا الانسان بوالديه احسانا ووصينا الانسان بوالديه حسنا حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك حملته امه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا। कितनी बातें हैं, कितनी बातें हैं। अल्लाह तबाराक व तआला कहता है वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करो, सिर्फ इतना कह के नहीं छोड़ दिया, कहा कि मां के साथ खुसूसी तौर पर करो। हमलत क्यों करो, वो तुम्हारा हमल उठाए उठाए फिरती है, 9 माह एक बोझ। कभी आप एक छोटा सा पत्थर पेट पे बांध के फिर के देख लें कितनी तकलीफ होती है, पूरे 9 माह उठाती है बच्चे को, वजन उठा के अपनी जिंदगी निभाती है। हमलत कुरहा, तकलीफ पे तकलीफ, फिर हमल की तकलीफ, वो तकलीफ जो हमल के दौरान एक आह करती है माँ, एक आह करती है हमल के दौरान, बच्चा पूरी जिंदगी उसकी खिदमत करके वो एक आह के बराबर नहीं कर सकता, वो एक आह के बराबर नहीं कर सकता। जब हमल के दौरान एक आह करती है माँ, तो अल्लाह कहता है हमलतहु उम्मुहु कुरहं ववदअतहु कुरहा वहमलुहु वफिसालुहु, पैदा होने के बाद क्या कोई और दूध पिलाता है, छोड़ देते हैं, नहीं, उसी का खून दूध बन के आता है, अपना खून पिला के परवान चढ़ाती है, अपनी औलाद को अपने हाथों के लिए अपनी नींदें हराम करती है, अपना सुकून चैन काम करती है, फिर बुलंदी पे लाती है। तो अल्लाह कहता है कि इनकी खिदमत करो, इनकी खिदमत करो। आए सहाबी अल्लाह के रसूल की मजलिस में, पूछा सबसे बेहतर सुलूक किसके साथ मुझे करना है, अल्लाह के रसूल ने कहा कि उम्मुक तेरी माँ, कहा कि फिर उम्मुक, कहा कि फिर उम्मुक, कहा के फिर उम्मुक, कहा के फिर अबू। के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मरतबा नहीं, दो मरतबा नहीं, 3 मरतबा अल्लाह के रसूल ने कहा कि माँ की खिदमत कर, माँ के साथ, माँ के साथ, माँ के साथ। आज 4वें मरतबा अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हाँ बाप के साथ भी। मालूम हुआ खिदमत का हक, खिदमत का हक 100% है तो 75% माँ के हक में जाता है, 75% माँ के हक में जाता है, 25% बाप को मिलता है। माँ
इसको आज जलील किया जा रहा है। याद रख लीजिए, माओं की जलालत, माओं को जलील करना कयामत की निशानियों में से है। जिब्राइल आए, पूछा मत साहा, कयामत कब आएगी? जवाब दिया मल मसूल अनहा भी आलमा मिन साइल, पूछने वाला और जिससे पूछा जा रहा है वो दोनों इल्म में बराबर है, मुझे भी मालूम नहीं, तुम्हें भी मालूम नहीं। जिब्राइल भी नहीं जानते, अल्लाह के रसूल भी नहीं जानते। कहा के बस अखबिरुक अन अमारातिहा, अच्छा उसकी निशानियां बतलाई। अल्लाह के रसूल ने कहा कि अंतलिद अल अमत रब्बतहा, लौंडी अपने आका को जने, यानी क्या बेटे अपनी माओ को लौंडियों को ससुलूक करके। आज नहीं हो रहा है, बीवियों के मुकाबले में माओ को जलील नहीं किया जा रहा है? क्या लौंडियों का मुकाम नहीं है? कयामत का इंतजार है। माँ सबसे मुअज्जज तरीन लफ्ज है दुनिया का। अल्लाह के रसूल ने अपनी माँ के लिए 55 साल में रोया है, अपनी माँ के लिए। अल्लाह के रसूल ने जियारत की दुआ मांगी थी, अल्लाह इजाजत दे मैं अपनी माँ की कब्र की जियारत को। जब पहुंचे वहां बैठा है, घुटनों में सर दे के बैठा है, घंटा डेढ़ घंटा रोया है, जबकि उम्र उस वक्त अल्लाह के रसूल की 55 से जायद है, 55 ईयर्स हो चुके। माँ की याद में सहाबा कहते हैं इतना रोया कि हम भी रोए। अल्लाह के रसूल का रोना देख के हम भी रोते रहे। माँ की याद में, माँ की याद में अल्लाह के रसूल ने कहा हजरत उमर को, देखो तुम्हारे जमाने में उवैस करनी आएंगे, वो आए तो दुआ करवा लेना। उवैस अरहज में पुकारा करते थे, कोई है उवैस करनी? उमर अरहज में पुकारा करते, कोई नहीं उठता। एक बार तो तहैया कर लिया कि इस हज में किसी न किसी तरह पकड़ू नहीं, और पकड़े। बताया गया कि फला जगह मुकाम पे है, वो भागे, मिले, बातचीत हुई, निशानियां ली। क्या तुम उवैस हो, करण के हो? हाँ। अच्छा देखो तुम्हारे जिस्म पे एक सफेद दाग है? हाँ दाग है। अब चले गया वो? हाँ। तो दुआ से चला गया तो तुम ही हो? तो कहा कि अब क्या करना, उठाओ हाथ मेरे लिए दुआ करो। थर थर कांपने लगे उवैस। कहा कि आप अमीरुल मोमिनीन उमर, क्या कह रहे हैं आप? आपको मैं दुआ करूं, आपकी मगफिरत की मैं दुआ करूं, ये कैसे कर सकता हूं? आपकी फजीलत कहां, मेरी फजीलत कहां? कहा कि नहीं, अल्लाह के रसूल ने मुझे कहा है तुम दुआ करना है, दुआ के लिए हाथ उठाओ। खुदा की कसम याद रख लीजिए, 1000 उवैस करनी मिलके हजरत उमर का एक बाल के बराबर नहीं हो सकते। 1000 उवैस करनी मिलके हजरत उमर के एक बाल के बराबर नहीं हो सकते। इतनी बड़ी फजीलत वाले उमर क्यों उवैस करनी से दुआ करवा रहे हैं? यह उम्मत को पैगाम जाना मकसूद था कि देखो माँ की खिदमत इतनी अजमत होती है कि उवैस ने अल्लाह के रसूल का दीदार नहीं किया, सहाबी नहीं बने, सिर्फ इस वजह से कि माँ की खिदमत करनी है, माँ को छोड़ के आना है और माँ को देखने वाला कोई और नहीं था। तो कहा कि उसकी माँ की खिदमत ने यह दर्जा यहां तक पहुंचा दिया अल्लाह के दरबार में, तो जब कभी वो हाथ उठाते हैं खाली हाथ अल्लाह लौटाता ही नहीं है। उमर तुम दुआ करवा, यह माँ हमने इज्जतों को पामाल कर रख दिया है आज। फिर दूसरी चीज बेटी, जिसकी तफसील में बयान कर चुका हूं। तीसरी शक्ल बहन, जिसकी तफसील बयान कर चुका हूं, जाबिर है। कहते हैं अल्लाह के रसूल, मैं जवान था, एक जज्बे में बातचीत हो रही है। हजरत जाबिर कहते हैं मैं जवान था लेकिन जवानी ही में बाप छोड़ के चले गए। कैसे? उहद के मैदान में शहीद। और इत्तेफाक देखिए, सब बेटियां जाबिर के बाप की, सब बेटियां। कितने बेटियां? एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, नौ बेटियां। एक बेटा जाबिर, ये अब्दुल्ला उनके बाप है, गजवे को जा रहे हैं उहद को। क्या ईमान देखिए, हम कहां सो गए हैं, हमारे दिल सो गए हैं, हमने पढ़ा है ना हमारे अंदर कोई इनकलाबी चीज उठती है। अब्दुल्ला जा रहे हैं, कहा कि देखो बच्चे जाबिर, मैं जा रहा हूं और मुझे पता है मैंने रात दुआ कर ली है, अल्लाह तबारक व तआला इस गज़वे में मुझे शहादत देगा, मैं फिर गौर के घर नहीं आऊंगा, मुझे पूरा यकीन है मैंने दुआ कर ली। तो अब 9 बहनों के कफील तुम एक भाई हो, कोई दूसरा नहीं। देखो मेरे बाद हुस्न सलूक करना और उन सब की शादियां करना और उनको अच्छे तालीम तरबियत करना। मैं तो जा रहा हूँ, तुम ही इसके साथ क्या हो, सुपुर्द करके जा रहा हूँ, कोई और नहीं है। तो जाबिर कहते हैं कि बाप तो चले गए और जैसी दुआ की थी वैसे ही गज़वे में शहीद भी हो गए। बार तो मेरे ऊपर, 9 बहनों का एक अकेला भाई,
लेकिन जाबिर की दाद दीजिए, अल्लाह के रसूल की तरबियत याफ्ता थे, बहनों के लिए अपना सब कुछ चैन सुकून सब कुछ छोड़ दिया। हत्ता के शादी की उम्र आई तो एक बहुत बड़ी उम्र की बेवा औरत से शादी कर ली। अल्लाह के रसूल ने पूछा ये गजवे में जाबिर शादी कर ली? कहा कि हाँ शादी कर ली। किससे की है? कहाँ की है? कहा कि अल्लाह के रसूल एक बेवा औरत बड़ी उम्र की थी उससे कर ली, जाबिर तो जवान है। कहा कि अल्लाह के रसूल ने जाबिर क्या किया तुमने, एक नौ उम्र नौखेज लड़की से शादी करते ताकि तुम्हारे जज्बात वो उसके जज्बात समझ सकते, तुम उससे खेल तो वो उससे खेलती। कहा कि अल्लाह के रसूल बात तो ठीक है लेकिन क्या करूँ, मेरे सुपुर्द मेरे बाप ने नौ बहनों को छोड़ के गए हैं और उन सब की जिम्मेदारी मेरे पर है, अगर मैं कोई छोटी उम्र की लड़की को ले आऊं तो उन लड़कियों के साथ ये लड़की भी बराबर की हो जाएगी, उनकी तरबियत कहाँ करेगी, उनकी गही कहाँ करेगी, उनके लिए दूसरे काम कहाँ से करेगी, मैं अगर बड़ी उम्र की औरत को ले आऊं तो घर संभालेगी, मेरे बहनों को देखेगी, इसी नीयत से मैंने ऐसा किया है। तो अल्लाह के रसूल ने धक्की देते हुए क्या कि हाँ जाके बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन, ये तरबियत का असर है, ये बहनों की जिम्मेदारी। भाई जो लोग हैं मुतवज्जा हों, सुने, जिम्मेदार हैं अपने अपने बहनों के। एक तो ये मसला, दूसरा ये कि गीरतें हमारी मर चुकी हैं, बहन कहाँ जाती है, कैसे जाती है, किसके साथ जाती है, कब आती है, भाई परवाह ही नहीं करता, न गीरत जागती। याद रख लीजिए इसके भी जिम्मेदार है भाई, तरबियत भी देखें, उनके साथ हुस्न सुलूक भी करें, उनके साथ अच्छाइयाँ भी करें, उनको ले भी दें, उनके साथ जो कुछ उनके अपने जायज ख्वाहिशात हैं उसको भी पूरा करें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकल्लफ बनाया है। अब आइए आखिरी चीज, बीवी। बीवी के लिए अल्लाह के रसूल ने क्या कहा? जो खाते हो खिलाओ, तुम जाओ उड़ाओ अपने अपने महफिलों में अच्छी अच्छी चीजें, बीवी को आगे कहो कि जो है खा लो जी, तुम्हें जो है बनाना है। अल्लाह के रसूल ने मुकल्लफ बनाया है, अल्लाह के रसूल ने बाकायदा जिम्मेदारी लगाई है, देखो तुम जो खाते हो वही खिलाओ, तुम जिस तरह के पहनते हो स्टेटस का वही पहनाओ, तुम पहनो लुई फिलिप के शर्ट 10,000 के, यहाँ पहनाओ 5 रुपए का लेके, 500 रुपए का लेके, 1,000 का लेके, ना अल्लाह के रसूल ने रोका है, जो स्टेटस हो जिस हैसियत से तुम खाते हो उनको भी खिलाओ, जिस हैसियत से तुम पहनते हो उनको भी पहनाओ, उनकी जायज हुदूद उनके जायज ख्वाहिशात को पूरी करो, उनको ना मारो, उनको ना सताओ, उनको ना लटकाओ, वह आशरूहुन्ना बिल मारूफ, उनके साथ पूरी अच्छी जिंदगी करो, وَإِن كَرِهْتُمُوهُنْ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا। अगर तुम्हें उनकी किसी बात में कराहत भी महसूस हो, कभी कभी गुस्से में ये भी जबान की तेज होती है ना, कुछ देर तो बाकी है भी ना, तो कभी कभार कर भी देती हैं, लेकिन शौहरों को ताकीद है अल्लाह तबारक व तआला निसा के अंदर कर रहा है, करिहतुमुहुन फासा अन तकरहु शैआ, कुछ बातें तुम्हें नागवार उसकी गुजरी भी, सबर कर लो, क्यों, वयजअलल्लाहु फीही खैरन कसीरा, दूसरी बहुत सी बातें भी तो अच्छी होंगी ना उसके साथ, दूसरा बहुत सा अच्छा खैर भी होगा ना, कभी झिड़केगी, कभी कुछ गाली गलौज भी हो गया, कभी किसी बात को नहीं मानी, कभी लाके भी तो आपको काफी पेश करेगी, कभी आपके गम का मदावा भी तो करेगी, कभी आपको सुकून भी तो पहुंचाएगी, कभी आपका बदन भी तो दबाएगी, ये तमाम चीजें तो ख्याल में रखना है, तुम एक जाविये से क्यों सोचते हो, दोनों जाविये से सोचो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत से लोग मेरे पास आके शिकायतें की हैं, बहुत से औरतों ने मेरे पास आके शिकायतें की हैं अपने शौहरों की, बहुत बड़े मजमे में मजमा जमा किया अल्लाह के रसूल ने, कहा कि लोगों बहुत सी औरतों ने आके मेरे पास अपने शौहरों की शिकायतें की हैं, याद रखो जिन औरतों ने अपने शौहरों की शिकायतें की हैं वाकईतन वो अच्छे इंसान नहीं हैं, अच्छे इंसान नहीं हैं। खैरुकुम खैरुकुम लि अहली वा ना खैरुकुम लि अहली, तुम में से सबसे बेहतर इंसान वो है जो अपनी बीवी के लिए अच्छा है और मैं अपने बीवियों के लिए अच्छा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीवी को हकीर न जानो, बीवी को बेजा तकलीफ न दो, जो खाते हो वही खिलाओ, उनके भी हुकूक वैसे ही हैं जिस तरह तुम अपना हक मांग के लेते हो। इतना मुअज्जज कर दिया मियां बीवी के मामले में हजरत उमर कहा करते हैं, हजरत उमर कहा करते हैं, हम आवाज बुलंद और कुछ नाजेबा मजाक करने के बारे में भी सोचा करते थे, कहीं अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कोई वही ना आ जाए उस मामले में, हम तो ऐसे डर के रहा करते थे। हजरत उमर बयान करते हैं, जाहिलियत में हम औरतों को कोई हैसियत नहीं दिया करते थे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम से यह असर पैदा हुआ कि हम हर मामले में डरने लगे, कहीं ये मामला जाके ये शिकायत न कर दें और कोई वही ना नाजिल हो जाए। इस हैसियत से हम औरतों के साथ जिंदगी गुजारते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
किस तरह औरतों की तरबियत किए कि हत्ता के उनके जायज हुकूक की हैसियत से अलग अलग कहा, कहा कि लोगों अगर ये मस्जिद जाना चाहती हैं तुम्हें कोई इख्तियार नहीं कि उनको रोको, लेकिन इनको बुला के कहा कि देखो तुम मस्जिद जाना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है, तुम्हारा बेहतर यह है कि तुम घर के अंदर नमाज पढ़ो। यहां ना रोकने का हुक्म, वहां उनकी तरबियत कैसे बैलेंस कर रहे हैं। देखिए औरतों से कहा कि तुम्हारी मस्जिद की नमाज से बेहतर तुम्हारे घर की नमाज है, तुम्हारे घर की नमाज से बेहतर तुम्हारे कमरे की नमाज है, तुम्हारे कमरे की नमाज से बेहतर तुम्हारे गोशे की नमाज है, तुम्हारे गोशे की नमाज से बेहतर तुम्हारे तन्हाई के सबसे आखिरी जो कोना है उसकी नमाज है। यानी जितना तुम छुप के नमाज अदा करो उतनी ही फजीलत वाली होगी। एक तरफ ये तरबियत, एक तरफ इस तरफ कह रहे हैं कि लोगो ला तमनउ इमा अल्लाह मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की बंदियों के अल्लाह के मस्जिद को जाने से ना रोको। बैलेंस इधर भी है उधर भी है। यह है बीवी जिसके हुस्न सलूक के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना एहतमाम किया। अब आइए जो तफसीलात, वक्त हो चुका है 5 मिनट जायद ही है, आखिरी बात कह के ख़त्म करना चाहता हूँ। औरत माँ है, बीवी है, बेटी है या बहन है, क्या इन चार हैसियतों से इस्लाम ने जो रुतबा दिया है किसी और मजहब ने दिया है? हक के साथ पूछता हूँ, अगर मुआशरा इस तरह की इज्जत और उनका विकार और उनके जो कुछ जिम्मेदारियां अदा करता रहे तो कोई दूसरा हम पे अंगली उठा सकता है? आज असल में मसला यह है कि हमने अल्लाह के रसूल की तालीमात को छोड़ दिया, हमने अल्लाह के रसूल के इरशादात को भुला दिया, औरत को मनहूस समझने लगे, औरत को हकीर समझने लगे, औरत के लिए इतने बार रख दिए तो पैदा होते ही बाप कमाना शुरू कर देता है ताकि जहेज तैयार हो जाए। जहेज की लानत हमें लिपट चुकी है। गोया कि जिस तरह बैल बकरी का जिस तरह क्या है बिजनेस होता है, उसी तरह इस तरह जहेज की हैसियत हम लेते हैं औरत को खरीदते हैं। ये कैसी चीज़ है जो हमारे मुआशरे के अंदर आ गई है। फिर इसके बाद बेटी पैदा होती है शादी के बाद, वहाँ से फिर लान तान ससुराल का, इनका फुलां का, ये बात, ये पहला बेटी लेके आ गई तो ये मनहूस औरत है, खुद औरत है, औरत समझती है कि बेटी मनहूस है। अजीब मामला है। ये सब चीज़ें हमें हिंदुवाना रस्म रिवाज के अंदर से आई है। जहेज की लानत में हम गिरफ्तार हो चुके हैं, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुल्म तुम्हारे लिए कभी अच्छा नहीं हो सकता है। अज़्ज़ुल्मु ज़ुल्मातुन यौमल क़ियामा, जुल्म करना क़ियामत के दिन अंधेरे का सबब होगा। मुसलमानों, ये जुल्म जो हो रहा है आज जहेज की शक्ल में, कल अल्लाह तबारक व तआला अगर इसी जुल्म के पादाश में जहन्नम में डाल दे तो कोई पूछ नहीं सकता। लानत है जो हमारे मुआशरों को लिपट चुकी है। औरतों की इज्जत तौखीर एहतराम हम पे वाजिब है। भाई हैं तो अपने बहनों की, बाप हैं माँ हैं तो अपनी बेटियों की, शौहर हैं तो अपनी बीवियों की। जहन में रखिए इन बातों को और अपनी ज़िंदगी तब्दील कीजिए। हादा वबिल्लाहि तौफीक सल्लल्लाहु वसल्लम मुहम्मद अस्अलुल्लाह लि व लकुम व लिसाइलिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्बिन फस्तग़फिरु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। सल्लल्लाहु सल्ली अला मुहम्मदिन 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 सल्लल्लाहु सल्ली अला मुहम्मदिन।